And on behalf of RCF and CMDC, we would like to welcome all the participants for this webinar on overview of reservation policy for SC, ST, OBC, PWD, EWS category and the related matters with current judicial trends and review. CMDC, नेहमी इच्छा असते की वेगवेगळ्या क्षेत्रांमध्ये आपल्या एम्प्लॉईजचे ज्ञानामध्ये भर आणावी आणि म्हणूनच आजचा हा सेशन आपण वेबिनार हा ऑर्गनाइज केला आहे. जसं आपल्याला माहिती आहे की सेंट्रल गव्हर्नमेंट विच इज द डीओपीटी अँड डीपीई अँड द कन्सर्न मिनिस्ट्री इज इश्युईंग गाईडलाईन्स पर्टेनिंग टू द रिझर्वेशन पॉलिसी फ्रॉम टाइम टू टाइम. There is always a need which has been felt constantly that we as employees or we as employer need to upgrade or need to update ourselves with the different variations which has been made in the policy. आणि म्हणूनच आजचा हा वेबिनार ऑर्गनाइज केला आहे आणि आपल्याला खूप भाग्याची गोष्ट आहे की आपल्यामध्ये आज व्हेरी एमिनेंट फॅकल्टी आहे आणि त्यांचं नाव आहे संदीप मुखर्जी सर. संदीप मुखर्जी सर, थँक यू व्हेरी मच अँड अ व्हेरी वॉर्म वेलकम टू यू ऑन दिस प्लॅटफॉर्म फॉर दिस वेबिनार. Thank you. Yeah. So before I invite our faculty, Sandeep Mukherjee sir, I would take a small moment to kindly to brief about his credentials. Sandeep Mukherjee sir is the Deputy Secretary, Ministry of New and Renewable Energy, Government of India. I will just give a brief outlook about his past experience quickly. From the year 1991 to 2000, he was a Central Secretariat Service, a CSS officer, who started in his career in the Ministry of Law, Department of Legal Affairs, Legislative Department. Later on, from 2000 to 2006, after the stint in the Ministry of Legal Affairs, he worked as a faculty member in one of the premier training institute of the country called the Institute of Secretariat Training and Management. He was nominated as one of the youngest master trainer in the year 2006, accredited by the Department of Personnel and Training, Government of India. From 2006 to 2008, he went back to the Department of Legal Affairs. He was handling Legal Service Authorities Act 1987 and also the establishment related work of the Income Tax Appellant Tribunal. From 2008 to 2010, he was Undersecretary in the Training Division of the Department of Personnel and Training. From 2010 to 2012, he was the Deputy Director of Vigilance in the Institute of Secretariat Training and Management. He was also involved in developing the Handbook of Disciplinary Authorities, which is available on the DOPT website. 2012 till 2015, under Secretary Department of Personnel and Training, he looked after the reservation policy of SC, ST, OBC, PWD, and the ex-servicemen. 2015 to 2017, he completed his 2 years postgraduate degree, constantly upgraded his financial management skills, and later on till now, he's a deputy secretary looking after the finance of Ministry of New and Renewable Energy. He has different publications and writing. He has authored one of the most popular handbook on the reservation for the SC, ST, OBC in the government services. He also authored a distant learning material on reservation in service, which is available in persminc.nic.in. During his posting as a deputy director of vigilance in ISTM, he was involved with the development of the handbook. He is the only trainer in the subject who has the distinction of being a practitioner, a policymaker, and a teacher of this subject. So with this wide variety of experience and a rich experience, we are very happy and very pleased and proud to have Sandeep sir on this platform to facilitate us on today's webinar on reservation policy. So thank you, sir, for accepting our request. थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया. मैं आरसीएफ में आज से बड़े सालों पहले आया था. शरद जी ने तब मुझे बुलाया था, मेरे ख्याल से जहां तक मुझे याद आ रहा 6-7 साल पहले एक रिजर्वेशन पर कोर्स ऑर्गेनाइज किया था और मैं आया था. उसके बाद उन्होंने मुझे कभी नहीं बुलाया और आज जब चारों तरफ कोविड का भय फैल चुका है तो मैंने शरद जी से कहा, जैसे ही शरद जी ने फोन किया तो मैंने तुरंत उनसे कहा कि सबसे अच्छा होगा कि वेबिनार में हम करें. इसके कुछ फायदे भी हैं, कुछ नुकसान भी हैं. सबसे बड़ा फायदा है कि लोग अपने घर में अपने कंफर्टेबल रूम में बैठ के अपना टाइम जो है अच्छी तरह से यूटिलाइज कर सकते हैं. और आज जैसे हम शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब ओबीसी वीकर सेक्शन
और persons with disability इनके रिजर्वेशन के बारे में, आरक्षण के बारे में हम चर्चा करेंगे। मैं हिंदी में ही बोलने की कोशिश करूंगा, लेकिन कुछ कुछ चीजें हम मेरे को आपको अंग्रेजी के ही ऑर्डर और जैसे संविधान के कुछ आर्टिकल्स दिखाने पड़ेंगे, तो मुझे आपको अंग्रेजी में ही दिखाने पड़ेंगे। बाकी मैं पूरा अंग्रेजी हिंदी बोलूंगा, और अगर आपको कोई भी सवाल कभी भी कुछ समझ में नहीं आता है तो जरूर आप पूछें। ये गुजारिश रहेगी आप लोगों के साथ कि जब आप नहीं बोल रहे हैं तब आप अपने माइक को म्यूट कर दें, और जब भी आप बोलना चाहें तो अनम्यूट करके बोलें, ताकि दो तीन लोगों का अगर माइक खुला होता है तो कई बार पीछे से आवाज गूंजती है और ठीक से सुनाई नहीं देती। एक ये रिक्वेस्ट है आप लोगों के साथ। एक एक कागज पेंसिल अपने पास जरूर रखिएगा, क्योंकि हो सकता है हम जब आगे क्लास चलेगी थोड़ा बहुत मैं हो सकता है आप लोगों से कुछ कहूँ कि इस क्वेश्चन का आंसर लिखिए या कुछ अटेम्प्ट करिए, क्योंकि ये दूसरा तरीका है हम अपने आप को इंटरेक्टिव बनाने के लिए। हमारे पास ये यही तरीका है कि हम कुछ काम करते रहें बीच बीच में। तो और तीसरी बात जो मैं आप लोगों से खासकर आपसे अनुरोध करूंगा कि एक चीज याद रखिए, मैं जो भी यहाँ चर्चा कर रहा हूँ आरक्षण के बारे में, ये वो चर्चा कर रहा हूँ जो आज का कानून है। मतलब चाहे वो कानून DOPT या डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेस के ऑर्डर से निकला हो, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट से निकला हो। तो यहाँ मैं कुछ भी ऐसी बात नहीं कर रहा हूँ जो मुझे अच्छी लगती है या मुझे बुरी लगती है। तो हम सिर्फ वही बात करेंगे जो देश का कानून है या जो ऑर्डर है, उसको ध्यान में रख के आप मेरा जो है ये टॉक सुनिएगा, और जब भी कोई सवाल पूछना है तो पूछ लीजिएगा। तो मैं शुरू करता हूँ। देखिए, सबसे पहले मैंने शरद जी से ये रिक्वेस्ट किया था कि शरद जी हम पूरे अपने टॉक को कुछ पॉइंट्स में बांट लेते हैं ताकि सबको पता हो कि हम क्या क्या चर्चा करेंगे। देखिए, सबसे पहले पहले सेशन में मैं ये चाहूंगा कि हम लोग थोड़ा रिजर्वेशन का ओवरव्यू डिस्कस कर लें कि रिजर्वेशन कैसे लगता है, उसका उसका कानूनी स्रोत कहाँ से शुरू होता है, क्या है उसकी भूमिका क्या है। दूसरा, रिजर्वेशन का क्वांटम कितना है, परसेंटेज क्या लगता है। जैसे आप परसेंटेज लगाएंगे 15, 7.5, 27, तो वो परसेंटेज क्या यूनिफॉर्म रहता है या चेंज होता है, तो उसके बारे में थोड़ा चर्चा करेंगे। फिर क्रीमी लेयर, ओबीसी का जो क्रीमी लेयर का मुद्दा है, उसमें एक ऑलवेज ये एक डाउट सा रहा है कि भाई भारत सरकार में क्रीमी लेयर कौन आता है, ये बड़ा क्लियर है। कोई भी ग्रुप ए अफसर अगर है तो उनके बच्चे ओबीसी के रिजर्वेशन से बाहर है। जैसे मान लीजिए कोई भी आईएएस ऑफिसर नौकरी में आता है, तो अब उसके बच्चे जब बड़े होंगे तो उनको कोई रिजर्वेशन ओबीसी का नहीं मिलेगा, क्योंकि वो क्रीमी लेयर में आते हैं, क्योंकि ग्रुप ए में आ गए। अब सबसे बड़ी समस्या ये आती है कि जैसे राष्ट्रीय केमिकल फर्टिलाइजर लिमिटेड कंपनी है ये, अब उस कंपनी में कोई ग्रुप ए का जो कॉन्सेप्ट हम केंद्र सरकार में लगाते हैं, वैसे केंद्र सरकार की जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स है या ऑटोनोमस बॉडीज है, वहां पे ग्रुप ए ग्रुप बी इसका इक्विवेलेंस बन नहीं पाता है। हम ये साफ साफ नहीं बता सकते भी कौन सी पोस्ट ग्रुप ए के बराबर है राष्ट्रीय केमिकल फैक्ट्री में। अगर हमें ये पता लग जाए तो बड़े सालों से ये डाउट रहा और चलता रहा कि भाई ग्रुप ए कौन है, क्योंकि ग्रुप ए के बच्चे जो है वो रिजर्वेशन से बाहर है। ओबीसी के लिए कह रहा हूं मैं, सिर्फ SC ST के लिए नहीं, इस क्रीमी लेयर ओबीसी पे ही लगता है। तो अब भारत सरकार ने बहुत साफ सुथरा एक ऑर्डर निकाल दिया है, और उसमें हम ये देखेंगे कि क्रीमी लेयर ओबीसी के किसको कहते हैं हम, और कौन उसमें से बाहर है, कौन उसमें से अंदर है। दूसरा टॉपिक जो मैं समझता हूँ मेरे हिसाब से बहुत जरूरी है कि केवल रिजर्वेशन जानने का कोई फायदा नहीं है जब तक हमें ये ना पता लगे कि हम इस रिजर्वेशन को कैसे लगाते हैं। जब हम कैंडिडेट्स को सिलेक्ट करते हैं, जब हमें नौकरी पे हमें कैंडिडेट्स लेने होते हैं, शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब ओबीसी कैंडिडेट्स, तो उसमें एक कॉन्सेप्ट होता है ओन मेरिट। ये ओन मेरिट का जो ये कॉन्सेप्ट है, ये क्या चीज है और इसको कैसे सही से लगाना है, क्योंकि इसमें बहुत गलतियां हो जाती हैं। रिक्रूटमेंट बहुत सा कॉम्प्लिकेटेड होता है, आपने 200 लोग लेने हैं, उसमें से कुछ शेड्यूल कास्ट लेने, कुछ शेड्यूल ट्राइब, कुछ ओबीसी, कुछ पर्संस विद डिसेबिलिटी। तो ये ओन मेरिट का कॉन्सेप्ट अगर जो रिक्रूट कर रहे हैं, जो सिलेक्शन कमिटी है, उनके लिए ये कॉन्सेप्ट समझना बहुत जरूरी है। और इसमें अगर गलती हो गई तो फिर बाद में ठीक करना इसको बड़ा मुश्किल पड़ जाता है, क्योंकि एक बार आपने कैंडिडेट गलत ले लिया अब उसको नौकरी से तो निकाल नहीं सकते, क्योंकि उसकी तो कोई गलती नहीं है, उसने तो कोई झूठ बोला नहीं होगा।
और जिसको आपने नहीं लिया वो कोर्ट में चला गया होगा, वो कोर्ट से ऑर्डर ले आएगा, तो आपको ना इसको निकाल सकते हैं, उसको भी लेना पड़ेगा, तो बड़ी समस्याएं सी आ जाती। और आखिरी का सेशन जो मैं चाहूंगा कि कॉन्सेप्ट ओन मेरिट प्रमोशन में जो है, ये बड़ा मुद्दा बहुत ही तूल पकड़ चुका है अब और मामला सुप्रीम कोर्ट के सामने पहुंच चुका है, तो इन सब में क्या क्या जुडिशियल सुप्रीम कोर्ट के क्या क्या जजमेंट्स आए हैं उसके बारे में मैं बात करूंगा। तो सबसे पहले मैं ये वाला टॉपिक लेता हूँ, रिजर्वेशन पॉलिसी शेड्यूल का, शेड्यूल ट्राइब ओबीसी की, कैसे सेवाओं में मतलब नौकरियों में आरक्षण की बात हम कर रहे हैं यहाँ पे। तो इस पूरे सारा दिन जो हम बात करेंगे उसमें सिर्फ नौकरियों में आरक्षण की बात करेंगे। तो नौकरियों में आरक्षण जो एससी एसटी ओबीसी का लगता है, ये आज की तारीख में एक नई कैटेगरी है, ईडब्ल्यूएस यानी कि वीकर सेक्शन, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, ईडब्ल्यूएस पर्संस विद इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, इनके लिए रिजर्वेशन कैसे रखता, तो हमें संविधान थोड़ा देखना पड़ेगा। सबसे पहले देखिए, मैं दिखाऊंगा आपको अंग्रेजी में, लेकिन कोई चिंता मत करिए आप, मैं इसकी पूरी चर्चा हम करेंगे। हम जो सेवाओं में आरक्षण लगा रहे हैं वो बेसिकली आप देखिए आर्टिकल 16 है हमारे संविधान का, आर्टिकल 16। आर्टिकल 16 इस बात की गारंटी देता है इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी इन मैटर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट, सरकारी नौकरियों में सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी दी जाएगी, ये उसका हेडिंग है आर्टिकल 16 का, जो हेडिंग होता है वो हेडिंग है। उसके अंडर क्लॉज 1 है, क्लॉज 2 है, क्लॉज 3, क्लॉज 4, क्लॉज 5, क्लॉज 6, हम एक एक क्लॉज करेंगे, लेकिन थोड़ा सा इसको देख लीजिए आप, जो भी रिजर्वेशन डील करते हैं उनके लिए जानना बहुत जरूरी है, और खासकर सिर्फ अपने लिए नहीं सबको बताने के लिए भी। कई बार हमारे बच्चे हमसे पूछते हैं कि रिजर्वेशन कैसे लगता है, क्यों लगता है, तो देखिए क्लॉज 1 ये कहता है कि देयर शैल बी इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी फॉर ऑल सिटीजंस इन मैटर्स रिलेटिंग टू एम्प्लॉयमेंट और अपॉइंटमेंट टू एनी ऑफिस अंडर द स्टेट। थोड़ा सा ध्यान दीजिए, ये कह रहा है कि देयर शैल बी इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी फॉर ऑल सिटीजंस इन मैटर्स रिलेटिंग टू एम्प्लॉयमेंट और अपॉइंटमेंट टू एनी ऑफिस अंडर द स्टेट। ये स्टेट का मतलब स्टेट ऑफ महाराष्ट्र, स्टेट ऑफ गुजरात, स्टेट ऑफ मध्य प्रदेश नहीं है, इस स्टेट का मतलब है, ये स्टेट की जो परिभाषा है, स्टेट का मतलब है कोई भी चीज जो सरकारी हो, जैसे राष्ट्रीय केमिकल फैक्ट्री फर्टिलाइजर लिमिटेड जो है वो स्टेट है, जैसे मैं मंत्रालय में काम करता हूँ वो स्टेट है, महाराष्ट्र सरकार की अगर कोई मंत्रालय है, कोई डिपार्टमेंट है वो स्टेट है, महाराष्ट्र सरकार का कोई ऑटोनोमस बॉडी है वो स्टेट है, महाराष्ट्र सरकार की कोई कॉलेज है, कोई यूनिवर्सिटी है वो स्टेट है। यानी कि स्टेट का मतलब यहाँ पे स्टेट ऑफ एमपी, स्टेट ऑफ मध्य प्रदेश, ये सब नहीं है, स्टेट स्टेट का मतलब है कोई भी चीज जो सरकारी हो। तो हमारा संविधान क्या कहता है कि सरकारी नौकरियों में जब नौकरी दी जाएगी तो सबके लिए इक्वल अपॉर्चुनिटी दी जाएगी, कोई भेदभाव नहीं करा जाएगा। उसके आगे जाके वो क्लॉज 2 अगर आप देखें तो क्लॉज 2 में खासकर ये भी कहता है कि सरकारी नौकरियां जब लगेंगी तो नो सिटीजन शैल ऑन ग्राउंड ओनली ऑफ रिलीजन, यानी कि धर्म के आधार पे, रेस के आधार पे, कास्ट के आधार पे, या सेक्स के आधार पे, या डिसेंट कहाँ पैदा हुआ है, या कहाँ उसकी जन्म हुआ है, या कहाँ वो रहने वाला है, इसके बेसिस पे कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जा सकता हमारे संविधान में। अगर ऐसा डिस्क्रिमिनेशन किया गया तो कोई भी आदमी कोर्ट में जा सकता है और उस कोर्ट उस सारे ऑर्डर को निरस्त कर देगी। जैसे आप इसको समझाने के लिए मैं लोगों से कई बार ये कहता हूँ कि बहुत साल पहले, आज से 20-30 साल पहले की घटना है, एयर इंडिया में ये कानून था, एयर इंडिया आप जानते हैं जो हमारा हवाई जहाज उड़ता है, सरकारी है, उसमें ये कानून था कि अगर कोई भी औरत वहां काम कर रही है एयर होस्टेस, तो जैसे उसकी शादी होगी तो उसको रिटायर कर दिया जाए। तो कोई लड़की थी, वो आप कभी वक्त मिले तो इस जजमेंट को पढ़िएगा, बड़ा मजा आता है, आजकल तो गूगल करते ही जजमेंट आ जाते हैं। तो मिर्जा करके उसका नाम था, वो कोर्ट में चली गई, उसने कहा कि भाई संविधान में लिखा हुआ है सेक्स के बेसिस पे कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जा सकता, और लड़कों को तो रिटायर नहीं कराया जा रहा शादी के बाद, लेकिन लड़कियां शादी कर रही तो उनसे कानून बनाया ये कि इसको रिटायर कर दो। तो विश्वास करिए कि 30 साल पहले भी एयर इंडिया में ये कानून था, वो सुप्रीम कोर्ट के कहने से वो खारिज हुआ। तो कहने का मतलब है कि सरकारी नौकरियों में हम कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते, डिस्क्रिमिनेशन जो है वो सरकारी नौकरियों में अलाउड नहीं है, डिस्क्रिमिनेशन नहीं अलाउड है। लेकिन इस आर्टिकल को पढ़ के ये लगता है जैसे इसमें तो आरक्षण हो ही नहीं सकता, आरक्षण तो आरक्षण की मनाही है,
लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने जब ये आर्टिकल या संविधान के किसी और आर्टिकल में इक्वालिटी की बात समझाने की कोशिश करी, इक्वालिटी की बात, तो उन्होंने ये बात बहुत अच्छी तरह से जजमेंट आफ्टर जजमेंट में ये कहा कि इक्वालिटी का मतलब ये कतई नहीं है कि आप आंख बंद करके सबको एक जैसा ट्रीट करें। मैं दोबारा दोहरा रहा हूं, इक्वालिटी का कतई ये मतलब नहीं है कि आप आंख बंद करें और सबको एक जैसा ट्रीट करें, क्योंकि समाज में हर व्यक्ति एक जैसा है ही नहीं। और जब वो एक जैसा उसकी परिस्थिति नहीं है, चाहे सोशल हो, सामाजिक कारण हो, चाहे फाइनेंशियल हो, चाहे एजुकेशनल हो, जब लोग एक जैसे नहीं है तो उनका ट्रीटमेंट एक जैसा नहीं हो सकता। इक्वालिटी का मतलब ये है कि आपको एक जैसे लोगों को एक जैसा ट्रीटमेंट करना पड़ेगा, जो लोग एक जैसे नहीं हैं उनके लिए अलग अलग कानून बनाना जरूरी है। अगर इक्वालिटी इस देश में बनी रहनी चाहिए तो वो तभी रह पाएगी जब सबको एक जैसा मौका मिलेगा, इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी। और अगर हमने एक ही कानून बना के सबको एक जैसा ट्रीटमेंट करा तो एक जैसा मौका सबको नहीं मिलेगा। इसीलिए इक्वालिटी का मतलब सुप्रीम कोर्ट ने कहा जो एक जैसे हैं उनको एक जैसा ट्रीटमेंट किया जाए। अब मैं आपको एक चित्र दिखाता हूं, आप इस चित्र को देखिए और आप देखिए इसका क्या मतलब निकलता है। जरा अब इस चित्र में आप देख रहे हैं कि तीन बच्चे क्रिकेट का मैच देख रहे हैं और जिस व्यक्ति को इक्वालिटी समझ में नहीं आती है उसने तीनों बच्चों को एक जैसा ट्रीट करते हुए तीनों को तीन खड़े रहने के लिए स्टूल दे दिया कि भाई मैच देखाओ। ये वो व्यक्ति है जिसको ये समझ में नहीं आता है इक्वालिटी का क्या मतलब है। अब हमने अगर तीनों बच्चों को एक जैसे एक ही हाइट के स्टूल दे दिए बिना इस बात को ध्यान में रखते हुए कि तीनों बच्चों की हाइट एक जैसी नहीं है, और अगर हमने तीनों को एक जैसा ही स्टूल दिया तो ये वाली बात नहीं हो पाएगी। कौन सी बात? इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी तो हो ही नहीं पाएगी। तो हमें क्या करना चाहिए इसको, इक्वालिटी अपॉर्चुनिटी, सबको अपॉर्चुनिटी एक जैसी मिले, इसके लिए हमें क्या करना चाहिए? अगर हमको सबको एक जैसा अवसर देना है, अवसर अपॉर्चुनिटी सबको एक जैसा देना है, तो हमको बजाय इसके हमें ये करना चाहिए। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा जब सरकारी नौकरी में आप लोगों को रिक्रूट करने जा रहे हैं तो आप सबके लिए एक मापदंड नहीं बना सकते। अगर आपने सबके लिए एक जैसे मापदंड बनाए तो वो लोग जो सामाजिक रूप से पिछड़े रह गए हैं वो कभी भी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो उनके लिए आपको रिक्रूटमेंट का जो स्टैंडर्ड है वो अलग करना ही पड़ेगा। जैसे हमने यहां पर किया है, इस लड़के को स्टूल नहीं चाहिए, इसको दो स्टूल चाहिए, इसको एक स्टूल से काम चल जाए। तो हमने जो सरकार में आरक्षण जो करा है वो इसीलिए करा है कि जो लोग पिछड़े रह गए हैं सामाजिक रूप से उनके लिए हमने अगर रिक्रूटमेंट में कंडीशंस वही डाली जो फॉरवर्ड क्लासेस के लिए हैं, तो सारी नौकरियां केवल एक ही जाति के लोग ले जाएंगे और बाकियों को कुछ नहीं मिल पाएगा जो हजारों साल से सामाजिक रूप से पिछड़े रहे, चाहे वो शेड्यूल कास्ट हो, चाहे शेड्यूल ट्राइब हो, चाहे ओबीसी हो, चाहे कोई भी हो। तो इसीलिए आप ध्यान से देखिए कि जब हम क्लॉज वन में ये कह रहे हैं देयर शैल बी इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी, इसका कतई ये मतलब नहीं है कि सबको एक जैसा ट्रीट करना है, बल्कि इसका मतलब ये है एक जैसों को एक जैसा ट्रीटमेंट करना है। इसीलिए क्लॉज वन में जब हम फिजिकली डिसेबल्ड लोगों के लिए
रिलैक्सेशन देते हैं, उनकी रिक्रूटमेंट के मापदंड अलग रखते हैं, तो वो हम किस में रखते हैं? वो क्लॉज वन में रखते हैं। उसी तरह से आप देखिए कई जगहों पे हम लोग सरकारी नौकरी में जब रिक्रूटमेंट करते हैं तो हम कोई हाइट मेंशन करते हैं कि इस हाइट से नीचे वाला नहीं चलेगा, लेकिन हम नॉर्थ ईस्ट के लोगों के लिए जो पहाड़ पे लोग रहते हैं उनके लिए हाइट में हम 5 सेंटीमीटर का रिलैक्सेशन करते हैं। क्यों करते हैं? कि अगर हमने सबको एक जैसा ट्रीट किया तो इक्वल अपॉर्चुनिटी तो मिल ही नहीं पाएगी उनको, नॉर्थ ईस्ट का लोग आ ही नहीं पाएंगे, क्योंकि नॉर्मली पहाड़ पे रहने वालों की हाइट जो होती है वो नेचुरली प्लेन्स में रहने वाले लोगों के हाइट से कम होती है। इसीलिए हम लोगों ने कई चीजों में आप नौकरियों में देखेंगे हम हाइट का एक रिलैक्सेशन देते हैं। उसी तरह से क्लोजिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन होता है, जब भी कोई क्लोजिंग डेट ऑफ एप्लीकेशन होता है उसमें देखिए 15 दिन की छूट मिलती है जो अंडमान निकोबार में रहते हैं, लक्षद्वीप में रहते हैं या नॉर्थ ईस्ट में रहते हैं, उनके लिए हम 15 डेज रिलैक्सेशन देते हैं। वो क्यों देते हैं? अदरवाइज उनको इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पाए। तो इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी मीन्स ट्रीटिंग एवरीबडी इक्वल्स, दोज हु आर अनइक्वल्स कैनॉट बी ट्रीटेड ऑन द सेम स्टैंडर्ड। जब से इसको कोई जरूरत नहीं है स्टूल की तो इसको हमने स्टूल नहीं दिया है, इसको 2 स्टूल दिए हैं क्योंकि इसको ये इसकी हाइट छोटी। उसी तरह से एक और एग्जाम्पल देखिए, एक बार इसको देखिए, अब एक सरकारी डिपार्टमेंट में कोई एग्जाम हो रहा है और एग्जाम में ये आदमी कह रहा है कि भाई आप सबको नौकरी उसको मिलेगी जो सबको एक ही एग्जाम लेना पड़ेगा, और एग्जाम क्या है? प्लीज क्लाइंब द ट्री, इस पेड़ पे चढ़ जाओ। तो अगर सबको ये इस पेड़ पे चढ़ने के लिए कहेगा तो नौकरी किसको मिलेगी? फिर नौकरी केवल उस आदमी को मिलेगी जो पेड़ में चढ़ सकता है, बाकी ये भी नहीं चढ़ सकता, ये भी नहीं चढ़ सकता। तो ऐसे में ये इक्वालिटी नहीं है, इट इज डिनायल ऑफ इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी। उसी तरह से अगर मान लो जो कोई साइकिल का रेस हो रहा है तो उसमें कोई पर्सन विद डिसेबिलिटी वाला है उसको भी हम यही वाला साइकिल चलाने को कहें तो वो कभी भी नौकरी में कंपीट कर ही नहीं पाए। तो हम उसको क्या करेंगे? उसको हम साइकिल देंगे लेकिन मॉडिफाइड साइकिल देंगे ताकि इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी हो पाए। Am I clear? समझ में आ रहा है आपको इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी का मतलब क्या है? कि जो एक जैसे हैं उनको एक जैसा ट्रीटमेंट करना है। इन सबको हमने एक ही साइकिल दी है लेकिन इसको हमने दूसरी साइकिल दी। अब जो लोग 16 आर्टिकल जो 16 है उसका जो क्लॉज 4 है, पूरा जो आरक्षण है सरकारी नौकरियों में वो क्लॉज 4 की वजह से पैदा हो रहा है। अब इसको ध्यान से देखिए, क्लॉज 4 कह रहा है नथिंग इन दिस आर्टिकल शैल प्रिवेंट द स्टेट फ्रॉम मेकिंग एनी प्रोविजन फॉर द रिजर्वेशन ऑफ अपॉइंटमेंट्स और पोस्ट इन फेवर ऑफ एनी बैकवर्ड क्लास ऑफ सिटीजंस व्हिच इन द ओपिनियन ऑफ द स्टेट इज नॉट एडिक्वेटली रिप्रेजेंटेड। इसको देख लीजिए, क्योंकि अक्सर हम लोग अखबार पढ़ते हैं और बहुत कंफ्यूज रहते हैं। सब कुछ रिजर्वेशन में, जिसको संविधान नहीं समझ में आ रहा उसके लिए बड़ा मुश्किल है रिजर्वेशन समझना। तो सारा रिजर्वेशन जो शेड्यूल का, शेड्यूल ट्राइब और ओबीसी का हो रहा है, वो सिर्फ इसलिए हो रहा है कि ये हमको प्रोवाइड करता है रिजर्वेशन बैकवर्ड क्लासेस के। क्लॉज 4 ये कहता है कि 16(1) या 16(2) सरकार को रोकेगा नहीं अगर वो बैकवर्ड क्लासेस सिटीजन के लिए रिजर्वेशन करना चाहें अपॉइंटमेंट और पोस्ट इन फेवर ऑफ द गवर्नमेंट। सुरेश जी मैं थोड़ी देर में करता हूं, अभी करता हूं। लेकिन बहुत जरूरी बात बता रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। लेकिन ये जो आरक्षण हम करने जा रहे हैं इसकी 2 कंडीशन है।
कंडीशन ये है कि सरकार को पहले ये देखना पड़ेगा कि वो लोग बैकवर्ड हैं या नहीं। अगर वो बैकवर्ड माने गए तभी उनके लिए आरक्षण हो सकता है। इसीलिए सरकार को दूसरी कंडीशन है, एक ओपिनियन बनानी पड़ेगी। देखिए जरा, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। ओपिनियन एक कमरे में बैठ के नहीं बन सकती कि मैंने मन बनाया कि इस जाति को पिछड़ा माना जाए। ओपिनियन बनाने के लिए डेटा होना पड़ेगा जो ये कहें कि बाकी लोगों से ये पिछड़े हैं। किस कारण से? मान लीजिए उनकी पढ़ाई कम है, उनकी आमदनी कम है, उनके पास जमीन नहीं है, तो कुछ ना कुछ कारण दिखाने पड़ेंगे इस ओपिनियन बनाने के लिए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा अगर बिना किसी कारण के कोई बना के ये हमारे पास आ गया कि इसको आरक्षण दो, तो वो निरस्त भी हो सकता है। जैसे आपको याद होगा कि बहुत साल पहले, आज से बहुत साल तो नहीं, आज से आठ सात आठ साल पहले, भारत सरकार ने जाटों को, जाट जो नॉर्थ इंडिया में जाट लोग होते हैं, उनके लिए उनको बैकवर्ड क्लास में डाल दिया था। मगर सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि जो डेटा भारत सरकार के पास है उनको पिछड़ा बताने के लिए, वो पर्याप्त नहीं है और वो उसमें ये बात बिल्कुल सिद्ध नहीं हो रही कि वो बैकवर्ड है। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने उनको बैकवर्ड की लिस्ट से नहीं डालने दिया। और आज की तारीख में जो जाट हैं यूपी के, या समझ लीजिए उनको हम रिजर्वेशन नहीं दे पा रहे हैं, ओबीसी की लिस्ट में नहीं डाल पा रहे हैं। इसीलिए कोई डेटा सरकार को इकट्ठा करना पड़ेगा। बिना डेटा इकट्ठा करे रिजर्वेशन देना जो है मुश्किल पड़ रहा है। आप ये भी देखिए कि जैसे केंद्र सरकार में मराठाओं को हमने अभी भी ओबीसी की लिस्ट में नहीं डाला है, क्योंकि जो डेटा इकट्ठा हुआ है उसके बेसिस पे जो नेशनल कमीशन बैकवर्ड क्लासेस हैं, उन्होंने ये कहा है कि मराठा बैकवर्ड नहीं, लेकिन राज्य सरकार में उनको बीसी की लिस्ट में डाला गया। तीसरी बात मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों बहनों, ये समझ लीजिए क्योंकि अक्सर हम गलत समझने में पड़ जाते हैं। तीसरा कंडीशन आरक्षण का ये है कि वो आरक्षण तभी हो पाएगा जब वो एडिक्वेटली रिप्रेजेंटेड ना हो। तीसरी बात ये देखिए बहुत जरूरी है, यानी कि सरकार रिजर्वेशन देने से पहले उनको ये भी चेक करना पड़ेगा कि ये एडिक्वेटली रिप्रेजेंटेड है या नहीं है। ये मैं इसलिए बता रहा हूं कि थोड़ी देर बाद हम देखेंगे कि जितने भी रिसेंट जजमेंट सुप्रीम कोर्ट के आए हैं उस वो इन्हीं बातों को दोहरा दोहरा के आरक्षण की बात कर रहे हैं। अब इसको आगे बढ़ने से पहले मैं आखिरी बात बता रहा हूं और उसको जरा ध्यान से सुनिएगा, बहुत ध्यान से सुनिएगा। जो सबसे आखिरी बात सुप्रीम कोर्ट ने कही है, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जो आरक्षण क्लॉज 4, 16 के क्लॉज 4 में जो हम आरक्षण जो सरकार दे सकती है स्टेट, वो कोई राइट नहीं है बैकवर्ड क्लासेस का, वो एक एनेबलिंग मैकेनिज्म है। मतलब क्लॉज 4 सरकार को बाध्य नहीं करता है कि आरक्षण करना ही पड़ेगा। अगर सरकार करना चाहे तो क्लॉज 1 और क्लॉज 2 रोकेगा नहीं। इसीलिए आपने अभी कुछ दिन पहले एक उत्तराखंड हाई कोर्ट का एक ऑर्डर देखा था जो सुप्रीम कोर्ट के पास गया, उसमें ये कहा गया, सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि हम उत्तराखंड सरकार को ये नहीं कह सकते कि आप आरक्षण करो, क्योंकि हमारा संविधान भी ये नहीं कह रहा है कि आरक्षण करना ही पड़ेगा। वो कह रहा है अगर सरकार आरक्षण करना चाहे तो इस क्लॉज 4 में करना कर सकती है। और सरकार ने जो भी आरक्षण आज की तारीख में करा है केंद्र सरकार में और राज्य सरकार में, वो क्लॉज 4 के अंडर में करा है। और इसीलिए आप देखेंगे कई पोस्टों में आरक्षण नहीं है। जैसे आप अगर अच्छी भली भांति जानते होंगे कि जैसे केंद्र सरकार में ग्रुप सी पोस्ट जो होती है, ग्रुप सी की जो पोस्ट होती है, वहां से जब प्रमोशन होता है ग्रुप बी में तो आरक्षण लगता है। ग्रुप बी से जब हम आगे दोबारा ग्रुप बी में प्रमोशन करते हैं तब भी आरक्षण लगता है, लेकिन ग्रुप बी से जब हम ग्रुप ए पोस्ट में जाते हैं पहली, तब भी आरक्षण लगता है। ध्यान से देखिए,
लेकिन इसके बाद ग्रुप ए के बाद जब दोबारा ग्रुप ए में जाते हैं, इसके ऊपर किसी पोस्ट में जाते हैं, तब आरक्षण नहीं लगाते। कारण केवल यही है कि क्लॉज फोर में सरकार जहां लगाना चाहे वहां उसको कोई रोकेगा नहीं, लेकिन अगर वो ना लगाना चाहे आरक्षण, तो संविधान कोई मजबूर नहीं कर रहा है सरकार को कि आरक्षण करना ही पड़ेगा। ये बात आप ध्यान से समझिए, क्योंकि इससे सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स को समझने में आसानी आती है। तो क्लॉज फोर एनेबलिंग मैकेनिज्म है, एनेबल करता है, एनेबल मतलब सरकार को बाध्य नहीं करता है, लेकिन सरकार को मदद करता है कि अगर वो इलेक्शन करना चाहे आरक्षण तो कर सकते हैं। एम आई क्लियर? आरक्षण के दो कारण है जैसे मैंने बताया, बैकवर्ड क्लासेस एंड नॉट एडिक्वेटली रिप्रेजेंटेड। बैकवर्ड क्लास का मतलब, सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि बैकवर्ड क्लास का मतलब है सोशल बैकवर्डनेस, सामाजिक रूप से बैकवर्ड। जो सामाजिक रूप से जो जातियां बैकवर्ड है उन्हीं के लिए रिजर्वेशन हो सकता है। बाकी कोई अगर जाति सामाजिक रूप से पिछड़ा नहीं है, लेकिन वो जाति के पास धन नहीं है या वो गरीब है, तो उसको रिजर्वेशन नहीं मिल सकता। ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा था। इसीलिए 1990 तक हम दो रिजर्वेशन लगाते थे, 15% शेड्यूल कास्ट के लिए, 7.5% शेड्यूल ट्राइब के लिए। लेकिन 1990 में हमने एक नया ऑर्डर निकाला, ध्यान से देखिएगा, 1990 में हमने एक नया ऑर्डर निकाला। वीपी सिंह सरकार उस वक्त थी, वीपी सिंह प्रधानमंत्री थे, उन्होंने मंडल कमीशन की एक बहुत पुरानी रिपोर्ट थी उसको निकाला, और उसके हिसाब से उन्होंने 27% रिजर्वेशन अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए कर दिया, और इस बैकवर्ड क्लास की लिस्ट में बड़े सारी जातियों को उन्होंने डाला। बेसिकली अगर आप समझना चाहें तो इसमें वो जातियां थी जो स्टेट में भी बैकवर्ड क्लासेस थी और मंडल कमीशन ने भी उनको बैकवर्ड क्लास कहा था। उन दोनों को, जो उनमें से जो कॉमन थे, उनको भारत सरकार ने ओबीसी की लिस्ट में डाल दिया। और वीपी सिंह सरकार की जो थी वो चली गई, जीत के नहीं आ पाई, और उनके बाद सरकार आई नरसिम्हा राव जी की। ये ध्यान से देखिएगा, आप लोग जो भी सुन रहे हैं बड़े ध्यान से सुनिएगा। नरसिम्हा राव जी की जब सरकार आई तो उन्होंने ओबीसी का 27% रिजर्वेशन तो चलने दिया, साथ में उन्होंने 10% रिजर्वेशन अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए भी कर दिए। इसको ध्यान से देखिए, जरा ध्यान से पढ़िए इसको। कई लोग ये समझते हैं कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए जो आरक्षण शुरू हुआ है वो अब शुरू हुआ है, एनडीए सरकार ने ये ऑर्डर निकाला। ये सही नहीं है। सही है कि ये ऑर्डर निकाला था जब प्राइम मिनिस्टर नरसिम्हा राव जी थे, उस वक्त ये ऑर्डर निकला था ईडब्ल्यूएस का। तो जब 27% का ऑर्डर निकला 1990 में और ईडब्ल्यूएस का ऑर्डर निकला 1991 में, तब तक सुप्रीम कोर्ट में एक केस लग गया। उस केस का नाम है मंडल कमीशन केस। आप सबको इसके बारे में पता होगा, इंदिरा साहनी वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया, इंदिरा साहनी वर्सेस यूनियन। ध्यान से देखिए इस बात को। और जब ये केस सुप्रीम कोर्ट के सामने गया तो सुप्रीम कोर्ट ने 1992 में 1992 को जजमेंट दिया, और मुद्दा क्या था कि ये जो ओबीसीज हैं क्या ये बैकवर्ड हैं, क्या इनके लिए आरक्षण होना चाहिए, क्योंकि उसमें कई जातियां ऐसी आई जिनका लोगों ने कहा ये तो बैकवर्ड हो ही नहीं सकते हैं, जैसे यादव रेड्डीज, उन्हें कहा ये कहां से बैकवर्ड हो गए, इनके पास तो इतनी लैंड है, इनके पास इतनी जमीन है, इनके पास ये पॉलिटिकली इतने पावरफुल हैं, ये जातियां कैसे बैकवर्ड हो गई। ध्यान दीजिए, जब मामला सुप्रीम कोर्ट के सामने गया तो सुप्रीम कोर्ट ने
9 जजों की एक बेंच बनाई। ध्यान दीजिए सर, इतनी बड़ी बेंच तब तक 1992 तक नहीं बनी थी और उसके बाद भी नहीं बनी। इसीलिए आज की तारीख में इंदिरा सानी ने जो जो बातें करी थी, अगर सरकार को उसका कुछ खिलाफ जाना है तो या तो उन्हें सुप्रीम कोर्ट के पास जाके ये गुजारिश करनी पड़ेगी, आप 9 से भी ज्यादा बड़ी बेंच बनाएं, 10 की या 11 की। अदरवाइज जो बातें इंदिरा सानी कह चुका है उसमें अब फेरबदल करना मुश्किल। इसीलिए मैं चाहता हूं कि आप ध्यान से सुने और कोई भी आपको डाउट हो तो बेझिझक मुझसे सवाल पूछें, आप घबराएं नहीं। और ये मत सोचिए कि आप कोई ऐसा सवाल पूछेंगे जिससे कोई और क्या समझेगा, ऐसा मत सोचिए। जो भी आपके दिल में आता है उसे पूछिए, हो सकता है मेरे लिए वो मुझे पता हो सकता है मुझे पता ना हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। सुप्रीम कोर्ट के सामने जब ये मामला गया कि इतने जो लिस्ट बनी है ओबीसी में वो भारत सरकार ने कैसे निकाला, क्या उसमें कोई दिमाग लगाया, किसी को भी डाल दिया, सुप्रीम कोर्ट ने सारी बात सरकार से पूछी, मंडल कमीशन की पूरी रिपोर्ट पढ़ी और पढ़ने के बाद जो कहा उसको ध्यान से देखिए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा क्राइटेरिया अडॉप्टेड टू आइडेंटिफाई ओबीसी वैलिड है, बिल्कुल सही है। मैं इसमें बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जा रहा हूं कि क्या क्राइटेरिया लगाए कि उन्होंने ऐसी शक्ल देख के लोगों को इंक्लूड नहीं कर दिया। मंडल कमीशन ने बहुत लंबे क्राइटेरिया लगाए, बच्चों की मोर्टेलिटी रेट क्या है, एजुकेशन लेवल क्या है उस जातियों में, लैंड होल्डिंग क्या है, पर कैपिटा इनकम क्या है, वहां लड़कियों की शादी कितनी जल्दी होती है बाद में होती है, सारी चीजें लगा के सोशल इकोनॉमिक एजुकेशनल 3 क्राइटेरिया लगाए उन्होंने, सोशल इकोनॉमिक और एजुकेशनल। ये तीनों लगाने के बाद उन्होंने कहा कि जो जातियां 21 में से 11 पॉइंट से ज्यादा आ रहे हैं उन्हीं को हम ओबीसी के लिस्ट में डालेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये जो भी उन्होंने करा है बिल्कुल सही करा है, हम उस दिन का इंतजार नहीं कर सकते कि बिल्कुल ही सही कोई क्राइटेरिया बन के आए, ऐसा क्राइटेरिया कभी नहीं बनेगा। हम आलू और टमाटर नहीं खरीद रहे हैं, हम इंसानों को डालने की कोशिश कर रहे हैं कि बैकवर्ड है या नहीं, इसमें थोड़ी बहुत गलती ऊपर नीचे होगी ही होगी। और इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने अपने से एक बात कही जो सरकार ने नहीं कही थी, उन्होंने कहा कि 27% रिजर्वेशन वैलिड है, मगर ध्यान से देखिए, रामराव जी नहीं देख रहे हैं, मैं देख रहा हूं उनको, कुछ और पढ़ रहे हैं। ध्यान से देखिए, मैं 1:30 बजे के बाद आपसे फिर नहीं मिलूंगा कभी, लेकिन जो सवाल आप मुझसे पूछ सकते हैं वो कईयों से पूछेंगे, कंफ्यूज कर देंगे, इसीलिए आपके पास बहुत अच्छा मौका है। अभी ये जो ट्रेनिंग आरसीएफ ने करी है, मैं तो इसको उनको बहुत बधाई देना चाहता हूं कि उन्होंने इतनी अच्छी ट्रेनिंग ऑर्गेनाइज करी, इसका पूरा लाभ उठाइए। तो उन्होंने कहा कि भाई ओबीसी में से जिनके पास पैसा है, जिनके पास धन है, जिनके माता पिता अच्छी नौकरी कर रहे हैं, उनको आरक्षण से बाहर निकालो, अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो कोई भी गरीब ओबीसी नौकरी नहीं ले पाएगा, क्योंकि वो किसके साथ कंपीट करेगा, वो उस ओबीसी के साथ कंपीट करेगा जिसके पास एजुकेशन पूरी है, उसके माता पिता के पास पैसा है, धन है, तो उनके साथ वो ओबीसी कैसे कंपीट करेगा जो गांव में पढ़ा है और अंग्रेजी स्कूल उसने कभी देखा नहीं। तो सुप्रीम कोर्ट के कहने से ओबीसी की लिस्ट में से क्रीमी लेयर बाहर करने की पहल शुरू करी गई और भारत सरकार ने एक साल लगा दिया, 14/11/92 को ऑर्डर सुप्रीम कोर्ट ने किया था, लगभग सितंबर 1993 में हमने डीओपीटी ने, जिस डिपार्टमेंट में मैं नौकरी करता था वहां हमने एक ऑर्डर निकाला एक साल बाद कि कौन कौन ओबीसी की लिस्ट में क्रीमी लेयर में आएगा। कोई सवाल अभी आपको, अब क्रीमी लेयर का मैं बताऊंगा क्राइटेरिया थोड़ी देर में डिटेल में, लेकिन मोटा मोटी आप समझ लीजिए, मोटा मोटी हमने ये कहा कि भी जिनके भी माता पिता क्लास 1 अफसर हैं, माता हो या पिता हो, उनके बच्चों को रिजर्वेशन नहीं मिले। तो यानी कि मान लीजिए आपके मंत्रालय में
महाराष्ट्र के मंत्रालय में कोई आदमी क्लास वन अफसर की पोस्ट पे नौकरी कर रहा है, जैसे ही वो नौकरी पा गया अब उसके बच्चों को रिजर्वेशन का फायदा नहीं मिल सकता, उसको मिलेगा जरूर फायदा। वो महाराष्ट्र नौकरी छोड़ के अगर मान लीजिए आईएएस की नौकरी में दोबारा बैठना चाहता है तो ये नहीं कहा जाएगा कि तुम क्लास वन अफसर हो इसलिए तुम्हें नहीं मिलेगा, उसको जरूर मिलेगा क्योंकि हम तो उसके लिए उसके माता पिता को देखेंगे। लेकिन एक बार वो क्लास वन अफसर बन गया तो उसके बच्चे उससे बाहर। एम आई क्लियर? कोई सवाल पूछना चाहते हैं? गणेश जी कोई सवाल? अगर आप सवाल पूछना चाहते हैं तो आपको म्यूट अनम्यूट करके सवाल पूछना पड़ेगा। सचिन डेरे जी कोई सवाल? कोई भी झिझके मत और जो भी आपके मन में आता है। अनिल गायकवाड़ जी, डॉक्टर शेलर, सपना, धनराज पवार जी, मयूरा रामटेके जी, रविंद्र कांबले जी, कईयों को तो मैं जानता हूं तो सवाल ही नहीं पूछ रहे आप लोग, तो मुझे तो ऐसा लग रहा है सर मैं मेरी बात किसी को समझ में नहीं आ रही है। तो सुप्रीम कोर्ट के कहने से क्रीमी लेयर बाहर गई और आज भी हम क्रीमी लेयर बाहर निकाल रहे हैं। इसमें एक क्राइटेरिया जो हमने बनाया था कि जैसे कोई डॉक्टर है, कोई कोई आर्किटेक्ट है या प्राइवेट सेक्टर में कोई काम कर रहा है, उनकी आमदनी हमने तब रखी थी 1.5 लाख, जो आज बढ़ के हमने 8 लाख कर दिए। लगातार 3 साल अगर किसी के माता पिता की आमदनी 8 लाख से ज्यादा है, लगातार तीन साल तो उसके बच्चे ओबीसी के क्रीमी लेयर में आ जाएंगे और उनको रिजर्वेशन का फायदा नहीं। अब कई लोग कहते हैं सर इसमें तो वो आदमी छुपा देगा अपनी इनकम, कुछ झूठ बोल देगा, वो सब तो है ही, वो तो एक कानून हमारे देश में है ही। जैसे मैं डीओपीटी में था तो मैं अक्सर देखता था कि कई लोगों को सर्टिफिकेट इश्यू हो रखा है जिनके माता पिता की आमदनी 26 लाख है साल। ऐसे केसेस हमारे सामने आए, हमने उनको आरक्षण नहीं दिया, वो कोर्ट में भी गए और मामला चलता रहा। तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या जजमेंट दिया मंडल कमीशन में? पहला कि 27% रिजर्वेशन सही है, आइडेंटिफाई करो क्रीमी लेयर को, उनको बाहर निकालो। ध्यान दीजिएगा, बहुत जरूरी बात बता रहा हूं, स्क्रीन को देखिए। दूसरी बात, सुप्रीम कोर्ट ने कहा रिजर्वेशन प्रमोशन में अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। बहुत बड़ी बात कर दी सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि प्रमोशन में जो हम रिजर्वेशन लगा रहे हैं, पहली बार जो प्रमोशन में बात आई वो पहली बार आई इंदिरा सानी के जजमेंट में 1992 में। उन्होंने कहा रिजर्वेशन सीधी भर्ती में तो सही है जब आप ले रहे हैं, लेकिन दोबारा आप रिजर्वेशन जो दे रहे हैं वो सही नहीं, हमारे संविधान में इसका कोई स्कोप नहीं है, और उन्होंने इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया। बस ये जरूर कहा कि इसको 5 साल तक आप चला सकते हैं, 5 साल बाद ये बंद हो जाए। और एक और बात सुप्रीम कोर्ट ने कही कि 10% रिजर्वेशन इकोनॉमिकली बैकवर्ड भी अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। इस बात को जरूर एक बार ध्यान से देखें, क्योंकि अब जो हमने ऑर्डर निकाला है 10% रिजर्वेशन ईडब्ल्यूएस का, ये मामला दोबारा सुप्रीम कोर्ट के सामने है। जैसे शरद जी ने मेरे को कल परसों वो न्यूज भी भेजी थी कि संदीप जी इसको देख लीजिए, ये कॉन्स्टिट्यूशन बेंच को रेफर हो गया है। तो मैंने कहा बिल्कुल सही, रेफर हो गया है। तो इसीलिए आप लोगों को ये समझना बहुत जरूरी है सबके लिए, जो भी मेरे पार्टिसिपेंट हैं इस वक्त, कि 1992 में ही जब भारत सरकार ने ये ऑर्डर निकाला था 10%, सुप्रीम कोर्ट इसको खारिज कर चुकी है। आपके मन में ये सवाल जरूर आ रहा होगा, सर जब खारिज कर चुकी है तो दोबारा कहां से कर दिया हमने? इस बार जो हमने 10% रिजर्वेशन करा है, अभी थोड़ी देर बाद हम देखेंगे, इस बार जो हमने करा है हमने संविधान में एक क्लॉज डालने के बाद करा है। जब पहली बार हमने ईडब्ल्यूएस का रिजर्वेशन करा था तो हमने कॉन्स्टिट्यूशन में कोई अमेंडमेंट नहीं करा था, लेकिन इस बार हमने पहले संविधान को बदला है उसके बाद 10% रिजर्वेशन करा, उसको भी हम देखेंगे। लेकिन फिलहाल आप इस बात को समझें कि सुप्रीम कोर्ट ने दो बातें ऐसी कह दी हैं कि प्रमोशन अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, और एक बात और कही जो बड़ा मुश्किल हो गई इसके बाद। सुप्रीम कोर्ट के 9 जज के बेंच ने यह भी कह दिया, अभी किसी भी साल जब आप किसी भी वैकेंसी को एडवर्टाइज कर रहे हैं उसमें 50% की जो
से ज्यादा रिजर्वेशन नहीं हो सकता किसी भी सूरत। तो एम आर बालाजी वर्सेस स्टेट करके 1962 में सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट दिया था कि 50% से ज्यादा नहीं कर सकते। इस बात को उन्होंने दोहरा दिया, उन्होंने कहा भाई हम नहीं जानते, किसी भी साल अगर राष्ट्रीय केमिकल फैक्ट्री मान लीजिए किसी पोस्ट में भर्ती कर रही है, मान लीजिए क्रेन ऑपरेटर या वर्कर, और उसमें से 40 पोस्टें उन्होंने एडवर्टाइज करी है, तो 40 में से 21 पोस्टें रिजर्व नहीं हो सकती शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब ओबीसी के लिए, ज्यादा से ज्यादा 40 में से 20 ही रिजर्व कर सकते हैं। तो भारत सरकार को बड़ी मुश्किल आई, और ये वाला जो पोर्शन था जजमेंट का और ये वाला जो पोर्शन था जजमेंट का, भारत सरकार ने कहा कि हम इससे सहमत नहीं है, लेकिन इस बात को आप लोग सब जान लीजिए क्योंकि आप लोग सब गवर्नमेंट सर्वेंट हैं कि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट से अगर आप सहमत नहीं हैं तो आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट की अपील नहीं होती है। सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दे दिया तो वो अब कानून बन गया, हर डिपार्टमेंट को उसको इंप्लीमेंट करना ही पड़ेगा। तो भारत सरकार में सब लोग एक साथ बैठे और इस पे चर्चा हुई, तो सरकार ने ये डिसाइड किया कि सुप्रीम कोर्ट ने प्रमोशन को अनकॉन्स्टिट्यूशनल कहा है, इसलिए क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में प्रमोशन पे कोई अलग आर्टिकल नहीं है। तो उन्होंने कहा कि हम ऐसा करते हैं कि हम संविधान में एक नया क्लॉज डाल देते हैं और उसमें साफ साफ ये लिख देते हैं कि आरक्षण प्रमोशन में भी होगा। और भारत सरकार ने नया एक क्लॉज डाल दिया, क्लॉज 4A। '95 में हमने संविधान को संशोधन किया और हमने ये क्लॉज 4A डाला जिसमें हमने साफ साफ ये कह दिया कि आरक्षण में प्रमोशन में भी आरक्षण होगा। अब इसको आप एक बार ध्यान से पढ़ लें, लिखा हुआ है नथिंग इन दिस आर्टिकल शैल प्रिवेंट द स्टेट फ्रॉम मेकिंग एनी प्रोविजन फॉर रिजर्वेशन इन मैटर्स ऑफ प्रमोशन। लेकिन ये प्रमोशन में हमने किसको दिया, दो ही जातियों को, शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब, ओबीसी को नहीं। तो प्रमोशन में जो आरक्षण अब चल रहा है वो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के कहने के बावजूद भी हम उसको चला रहे हैं क्योंकि अब हम संविधान को ही अमेंड कर चुके हैं और उसमें हम आरक्षण ले आ चुके। ये सही है, आपको समझ में आ रहा है? तो यानी कि अगर आप ध्यान से देखिए तो सुप्रीम कोर्ट के जो इस जजमेंट को कि जिसमें उन्होंने कहा रिजर्वेशन प्रमोशन में अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, इसको हमने एक तरह से खारिज कर दिया। कैसे? संविधान में बदलाव कर, संविधान में हमने बदलाव करा तब जाके हम। अब मैं इसमें बाद में आऊंगा कि जैसे ही हमने ये आरक्षण ये सुप्रीम कोर्ट में हमने इसको संविधान में इसको जब हमने संशोधन किया तो एक आदमी व्यक्ति था एम नागराज, वो कोर्ट में चला गया और उसने कोर्ट में जाके बोला कि सर मिलॉर्ड संविधान में आरक्षण में प्रमोशन में डाल दिया गया है लेकिन ये संविधान के बेसिक स्ट्रक्चर को चेंज कर रहा है, इसीलिए उसने एक और अर्जी लगाई। और उसका क्या नतीजा हुआ हम बाद में देखेंगे, लेकिन फिलहाल आप समझ लीजिए कि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को हमने एक तरह से न्यूट्रलाइज कर दिया, निरस्त कर दिया ये डालकर। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट ने जो कहा था कि 50% की लिमिट हर साल की वैकेंसी पे लगाना है, इससे भी सरकार एक मत नहीं थी। सरकार को लगा इससे बड़ा नुकसान हो रहा है, शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब की वो वैकेंसी जो पिछले साल हम नहीं भर पाए थे वो मार खा रही है। और वो कैसे, मैं आपको समझाता हूं, जरा ध्यान से देखिए। मान लीजिए, इसको जरा ध्यान से देखिएगा, आपको समझ में आएगा कि सुप्रीम कोर्ट के कहने का 50% की लिमिट का बड़ा बहुत ही मुसीबत आ गई हम सब पे।
मान लीजिए राष्ट्रीय केमिकल फैक्ट्री है, फर्टिलाइजर कॉरपोरेशन लिमिटेड, उन्होंने साल चल रहा है मान लीजिए 1995, उन्होंने दो वैकेंसी एडवर्टाइज करी, कोई भी नाम ले लीजिए क्लर्क की, ये मैं सिर्फ एक एग्जांपल लेके चल रहा हूं आपको समझाने के लिए, और जब देखा रिजर्वेशन रोस्टर तो देखा भाई एक तो शेड्यूल ट्राइब पे जा रही है और एक अनरिजर्व्ड है, उन्होंने इसको एडवर्टाइज करा, उन्हें अनरिजर्व्ड कैंडिडेट तो मिल गया मिस्टर ए, मगर शेड्यूल ट्राइब कैंडिडेट कोई नहीं मिला। ध्यान दीजिए जरा इस बात को, तो 1995 में राष्ट्रीय केमिकल फर्टिलाइजर ने दो वैकेंसी एडवर्टाइज करी क्लर्क की, एक शेड्यूल ट्राइब पे गई एक अनरिजर्व्ड पे गई, शेड्यूल ट्राइब नहीं मिला, अनरिजर्व्ड मिल गया। अब इंस्ट्रक्शंस तब भी यही थे और आज भी यही है कि अगर आपको शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब ओबीसी नहीं मिल रहा है तो आपको वो वैकेंसी खाली रखनी पड़ेगी, आप उसको किसी और जाति से नहीं भर सकते। तो ये वैकेंसी खाली रही, इस पे कोई नहीं मिला, ये खाली रही। अब 1996 में अगले साल फिर से क्लर्क की दो वैकेंसी नहीं आई, नई वैकेंसी आई और अब की बार एक शेड्यूल कास्ट पे गई और एक अनरिजर्व पे गई। ध्यान से सुनिएगा वरना समझ में नहीं आएगा। अब की बार जब शेड्यूल कास्ट और अनरिजर्व पे गई तो याद रखिए पिछले साल की एक शेड्यूल ट्राइब की वैकेंसी भी खाली है, वो भी तो आपको एडवर्टाइज करनी पड़ेगी। यानी कि पिछले साल की जो वैकेंसी है 1995 की, उसको भी तो आपको 1996 में जब आप एडवर्टाइज करेंगे तो आपको तीन वैकेंसी एडवर्टाइज करनी पड़ेगी, एक शेड्यूल कास्ट की, एक अनरिजर्व की और एक शेड्यूल ट्राइब की। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ये पहले ही बता चुकी है कि 50% से ज्यादा वैकेंसी को आप किसी भी साल एडवर्टाइज नहीं कर सकते। और आप देख लीजिए जब 1996 में हमने एडवर्टाइज करी तो कितनी वैकेंसी करी, एक दो तीन, और तीन में से दो रिजर्व है, यानी कि 66% रिजर्वेशन हो रहा है। और क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है किसी भी साल आप 50% से ज्यादा नहीं जा सकते, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये ऑर्डर निकाला था, तब निकाला था कि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट की वजह से उन्होंने कहा कि भाई जो नई वैकेंसी शेड्यूल कास्ट की आई है उसको अनरिजर्व से एडवर्टाइज करो ताकि 50% की लिमिट ना क्रॉस हो जाए। इससे क्या हो रहा था कि चलो शेड्यूल ट्राइब तो इस बार मिल गया आपको, अनरिजर्व्ड और अनरिजर्व्ड भी मिल गया, लेकिन शेड्यूल कास्ट को मार पड़ गई, वो गया। इसलिए भारत सरकार ने दोबारा संविधान को अमेंड करा और अमेंड करके उन्होंने ये कहा कि जो पिछले साल की शेड्यूल ट्राइब की जो वैकेंसी है उसको हम 50% की लिमिट में नहीं लाएंगे, ये वैकेंसी 50% की लिमिट में नहीं आएगी। यानी कि अब की जो हम एडवर्टाइज करेंगे वो हम करेंगे शेड्यूल कास्ट, अनरिजर्व और शेड्यूल ट्राइब, लेकिन शेड्यूल ट्राइब की वैकेंसी को 50% की लिमिट में नहीं लाएंगे। नहीं लाएंगे तो ये दो वैकेंसी को लाएंगे, ये 50% क्रॉस नहीं कर रहा है, इसीलिए भारत सरकार ने अमेंड करने के बाद अब हम इसको कैसे एडवर्टाइज कर सकते हैं, शेड्यूल कास्ट, अनरिजर्व और शेड्यूल ट्राइब इसको कर सकते हैं। और कोई सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट की जो उन्होंने कहा था कि भाई एक साल में 50% से ज्यादा नहीं कर सकते, वो हमने निरस्त कर दिया है, क्योंकि हम कह रहे हैं कि शेड्यूल ट्राइब की जो पिछले साल की बैकलॉग वैकेंसी थी ये 50% की लिमिट में नहीं आए। और हमने संविधान को एक बार और अमेंड करा और नया आर्टिकल डाल दिया क्लॉज 4B। क्लॉज 4B में हमने ये कह दिया कि एनी अनफिल्ड वैकेंसी ऑफ ए ईयर विल बी ट्रीटेड एज ए सेपरेट क्लास ऑफ वैकेंसी, इसको हम सेपरेट करेंगे, और इट शैल नॉट बी कंसिडर्ड
together with the vacancies of the year in which they are being filled up for determining the ceiling of 50%. 50% की सीलिंग के लिए पिछले साल की जो वैकेंसी नहीं भर पाए थे उसको हम नहीं जोड़ेंगे. तो यानी कि सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को हमने दोबारा से न्यूट्रलाइज कर दिया संविधान में बदलाव करके. तो अगर आप रिजर्वेशन समझना चाहते हैं तो आपको संविधान कहीं ना कहीं समझना ही पड़ेगा. एम आई क्लियर? अब मैं 2 मिनट रुकता हूं और आप लोगों से कोई सवाल है तो कोई भी सवाल आप पूछना चाहते हैं तो अपने आप को अनम्यूट करिए और सवाल पूछिए. बिल्कुल मत घबराइए. मैं दोबारा सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे को अपना मित्र समझें और सवाल करें. There's a question which is in the chat. I'll just ask that first. I'll see that. Yes. Okay. Tell me. Okay. So the question is, if parents are retired in the year in which the applicant is applying, then the average of last 3 years goes above 8 lakhs because of encashment of earned leaves or medical leaves and does not fit into non-creamy layer. Are there any relaxations in such cases? No. No. देखिए, जिस साल वो रिटायर कर रहा है हो सकता है उस साल उसकी आमदनी 8 लाख से ज्यादा हो, लेकिन हमें तो लगातार तीनों साल 8 लाख से ऊपर चाहिए. अगर मान लो पिछले साल 6 लाख थी, जिस साल रिटायर हो रहा है उस साल 12 लाख हो गई, तो वो क्रीमी लेयर में नहीं आएगा, वो तो ओबीसी में आएगा. नहीं, बात समझ रहे ना? मान लीजिए, ये देखिए, मैं क्रीमी लेयर में, मैं थोड़ी देर में आता हूँ क्रीमी लेयर में. मैं तो सोच रहा, मैं कह रहा था कि अभी तक जो हमने चर्चा करी है उसमें आप पूछना चाहते हैं, लेकिन फिर भी देख लीजिए. मान लीजिए 2016-17 में उसकी आमदनी थी 6 लाख, 17-18 में उसकी आमदनी थी 7 लाख, और 18-19 में वो रिटायर हुआ, उसको मिले 20 लाख, तो वो तो क्रीमी लेयर में थोड़ी ना आएगा. वो क्रीमी लेयर में तब आएगा जब इस साल भी उसकी 8 लाख हो और इस साल भी 8 लाख और इस साल 8 लाख से ज्यादा, तब आएगा. तीनों लगातार, अगर तीनों साल 8 लाख से ऊपर है तभी जाके वो क्रिमिनल लेयर में आएगा. तो जो एग्जांपल आप ले रहे हैं कि रिटायरमेंट के टाइम में ज्यादा पैसा मिलता है, उससे कोई फर्क पड़ेगा अगर पिछले साल उसकी 8 लाख से कम थी? हेलो, एम आई क्लियर? हेलो, हाँ जी, पूछिए पूछिए. हाँ सर, गुड मॉर्निंग. हाँ बोलिए. इनकम फ्रॉम सैलरी नॉट कंसिडर व्हाइल, हेलो. हाँ बोलिए. इनकम हम सैलरी कंसीडर नहीं करते ना? नहीं करते हैं. और पीएसयू, इनकम फ्रॉम सैलरी पीएसयू का जो है, देखिए अगर अभी जो लेटेस्ट ऑर्डर निकाला, मैं थोड़ी, आप मुझे अगर इजाजत दे तो मैं थोड़ी देर में आता हूँ उस पर. ओके सर, ओके ओके. हाँ, मैं डिटेल, तब मैं डिटेल में चर्चा करूंगा, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा. ओके सर, ओके. लेकिन मैं मोटा मोटी बात अभी इनकम 8 लाख वाली इनकम समझाने के लिए कर रहा हूँ. लगातार तीनों साल 8 लाख से ज्यादा होगी तभी वो क्रिमिनल लेयर से बाहर है. लेकिन अभी मैं बता दूं, आप चिंतित हो जाएंगे. जैसे पीएसयू में ऐसा है कि जो लोग नीचे लेवल के पोस्ट में एग्जीक्यूटिव नहीं है, हाँ उनकी तो, उनकी तो इनकम देखनी नहीं है. चाहे हाँ, वही, ओके. हाँ, बिल्कुल. मैं मुझे समझ में आ रहा है, एकदम से चिंता हो जाती है यार कि ये क्या हो रहा. तो जो जो एग्जीक्यूटिव लेवल से नीचे है तो उनकी मान लीजिए हर साल 12 लाख है. बात की बात कर रहा हूँ. ओवर टाइम मिल रहा है या कुछ मिल रहा है, हर साल 12 लाख है तो भी वो क्रिमिनल लेयर में नहीं आएगा, उसको रिजर्वेशन का फायदा मिलेगा. ओके सर, ओके. हेलो सर. ओके, हाँ जी. जैसे मैं आपको, हाँ बोलिए, ये पूछना था सर, सचिन जी, PSU और प्योरली सेंट्रल गवर्नमेंट का जो रिजर्वेशन पॉलिसी, वो सेम है या अलग अलग है? सेम है, बिल्कुल डिटो है, कोई फर्क नहीं. सेम टू सेम है रिजर्वेशन. सेम टू सेम है. सिर्फ मैंने जैसे आपको सुबह कहा था ना कि PSU में जो इक्विवेलेंस नहीं बन पा रही थी. देखिए मैं आपको बता, मैं एक्चुअली क्रीमी लेयर में थोड़ी देर में आता हूँ. थोड़ा मैं हाथ जोड़ के प्रार्थना करता हूँ कि थोड़ी देर रुकिए क्रीमी लेयर में. इसके अलावा कुछ पूछना है तो आप पूछ लीजिए. क्रीमी लेयर में भी आता हूँ आपको समझाने. मैं डिटेल में अलग से प्रेजेंटेशन है उसमें. और कोई सवाल रिजर्वेशन से जुड़ा है? जैसे आपको ये समझ में आ रहा है कि हमने संविधान में अमेंडमेंट कर लिया है और अब प्रमोशन में रिजर्वेशन हम दे रहे हैं और 50% की लिमिट से भी हम बाहर, ठीक है? हेलो सर. अनिल जी बोलो. मराठा आरक्षण के बारे में, इसमें जो रिजर्वेशन में जो 10% रिजर्वेशन फॉर इकोनॉमिकली बैकग्राउंड आल्सो अनकॉन्स्टिट्यूशनल, ये समझ में नहीं आ रहा है.
हाँ देखिए सुप्रीम कोर्ट ने ये जो सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट था मंडल कमीशन में इंदिरा स्वामी का इंदिरा सानी में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि 10% रिजर्वेशन इकोनॉमिकली बैकवर्ड अनकॉन्स्टिट्यूशनल है क्योंकि रिजर्वेशन हम 16-4 में दे रहे हैं 16-4 में उन्होंने कहा ये केवल बैकवर्ड क्लासेस के लिए हो सकता है और बैकवर्ड क्लास उन्होंने क्या कहा बैकवर्ड क्लास वो जो सोशली बैकवर्ड है जो लोग सोशली बैकवर्ड नहीं है केवल उनके पास सोशली इकोनॉमिकली इकोनॉमिक नहीं सोशल मेन क्राइटेरिया सोशल है इसीलिए उन्होंने कहा अगर कोई अगड़ी जाति का है तो वो सोशली बैकवर्ड नहीं है अगर वो कितना भी गरीब हुआ सरकार उसको बाकी सब चीजें दे सकती है फ्री में एजुकेशन फ्री में किताबें कुछ भी लैपटॉप जो मर्जी देना दीजिए लेकिन नौकरियों में आरक्षण 16-4 नौकरियों में आरक्षण की बात कर रहा है 16-4 में नौकरियों में आरक्षण केवल संविधान में जो बना है वो केवल उनके लिए बना है जो सोशली बैकवर्ड है ये सुप्रीम कोर्ट का कहना 1992 में था लेकिन जैसे मैंने कहा कि अब की जो सरकार ने इकोनॉमिकली बैकवर्ड का रिजर्वेशन करा है उन्होंने क्या किया है 16-6 डाल दिया है उसको आप देखिए अब 16-6 हमने डाल के तब आरक्षण करा अब देखने वाली बात यह भाइयों बहनों कि क्या ये सुप्रीम कोर्ट ये ना कहे कि ये 16-6 जो है अनकॉन्स्टिट्यूशनल ओके लेकिन आप समझ पाएंगे अब आप ज्यादा अप्रिशिएट कर पाएंगे इस बात को अब की सरकार ने जब 10% रिजर्वेशन डाला तो उन्हें पता था कि सुप्रीम कोर्ट ये कह चुकी है कि संविधान में कोई प्रावधान नहीं है तो उन्होंने पहले प्रावधान किया उन्होंने पहले 16-6 डाला और फिर ऑर्डर निकाला और 16-6 में ये कह दिया है नथिंग इन दिस आर्टिकल शैल प्रिवेंट द स्टेट फ्रॉम मेकिंग एनी प्रोविजन फॉर द रिजर्वेशन ऑफ अपॉइंटमेंट्स और पोस्ट इन फेवर ऑफ एनी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन ऑफ सिटीजंस अदर देन क्लासेस मेंशन्ड इन क्लॉज 4 यानी कि इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के कौन से लोग होंगे जो ना तो शेड्यूल कास्ट है ना शेड्यूल ट्राइब है और ना ओबीसी yes, yes, yes. yes. हेलो सर अब मजेदार बात यह है कि अब ये हमें देखना पड़ेगा कि अब जब सुप्रीम कोर्ट जैसे शरद जी ने मुझे मैंने कहा ना कि शरद जी ने मुझे फोन भी किया था और कह रहे थे कि सर ये मैटर रेफर हुआ है लेकिन अभी तक कोई जजमेंट नहीं अब वक्त ही बताएगा कि सुप्रीम कोर्ट ईडब्ल्यूएस के रिजर्वेशन को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर करती है ये कहती है कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं लेकिन फिलहाल आज की तारीख में ऑर्डर है निरस्त नहीं कराया सुप्रीम कोर्ट ने तो हम जब तक ये ऑर्डर कुछ नहीं आएगा तो चलाएंगे इसको चलाते रहेंगे लेकिन असली बात जो मैं चाहता हूं आप लोग इस बात को समझ लें कि पहले हमारे संविधान में ईडब्ल्यूएस के आरक्षण के लिए कोई क्लॉज नहीं था अब है हेलो सर हाँ जी है तो सर 16(4)(b) के इस अराउंड सिंगल वैकेंसी के लिए रिजर्वेशन है क्या हाँ सिंगल वैकेंसी पे भी 50% से ज्यादा ऊपर नहीं जा सकते आप अगर सिंगल वैकेंसी भी आ रही है किसी साल तो वो उस साल अनरिजर्व्ड ट्रीट करनी पड़ेगी आप अगले साल उस पे 50% की लिमिट नहीं लगेगी लेकिन पहले साल 50% की लिमिट लगेगी अगर एक ही वैकेंसी आपके यहाँ पे आ रही है और आपने देखा कि वो रिजर्वेशन रोस्टर में वो शेड्यूल कास्ट पे जा रही है या शेड्यूल ट्राइब पे जा रही है तो 50% की लिमिट तो लगेगी उसको पर कोई साल नहीं कुछ एक डिपार्टमेंट में समझो सिंगल वैकेंसी जनरेट है हाँ. समझो एक डॉक्टर या अदर थिंग्स तो पहले साल क्या तो आफ्टर सेकंड अटेम्प्ट अगर रिजर्व को आना है तो उसको बहुत टाइम लगेगा ऐसा है हाँ तो उसका कुछ नहीं कर सकते पहले साल आपको अनरिजर्व का ट्रीट करना पड़ेगा उसको एक बात और ध्यान रखिएगा कि जब भी आप किसी वैकेंसी को अनरिजर्व पे एडवर्टाइज करते हैं तो उसमें कोई भी आ सकता है शेड्यूल कास्ट भी आ सकता है शेड्यूल ट्राइब भी आ सकता है ओबीसी भी आ सकता है जनरल भी आ सकता है लेकिन अगर किसी वैकेंसी को आप मान लीजिए एक ही वैकेंसी है और आपने शेड्यूल कास्ट पे एडवर्टाइज कर दिया तो उस साल उस पे शेड्यूल ट्राइब भी अप्लाई नहीं कर सकता है ओबीसी भी अप्लाई नहीं कर सकता है जनरल की तो बात ही छोड़ दो तो इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा अगर एक ही वैकेंसी है और आपने उसको किसी एक जाति के लिए रिजर्व कर दिया तो बाकी जातियां बिल्कुल वंचित हो जाएंगी फिर वो अप्लाई नहीं कर सकती तो उनके राइट को ध्यान में रखते हुए उन्होंने 50% की लिमिट जो लगाई थी वो लगाई सिंगल वैकेंसी पे लगी
एम आई क्लियर? तो 16(6) clause 6 अब जो है रिजर्वेशन ईडब्ल्यूएस को प्रोवाइड कर रहा है, और जब तक सुप्रीम कोर्ट का कोई ऑर्डर नहीं आ रहा है तब तक हम इसको चलाएंगे। मतलब हमें तो भारत सरकार का ऑर्डर पढ़ना है, सुप्रीम कोर्ट जजमेंट हम अगर आता है तो भारत सरकार खुद ही उसको सर्कुलेट करेगी। जैसे महाराष्ट्र में बहुत तंग किया है आप लोगों ने हमें, जैसे वो हलवा कोष्टी में खून पी लिया आप लोगों ने, हलवा कोष्टी के इतने ऑर्डर निकलवाए हमसे कि हमें तो रात दिन जग जग के ऑर्डर निकालने पड़ते थे। उसी तरह से मच्छी कोली कोली उसमें भी बहुत कंफ्यूजन हुआ, आप लोगों को सबको पता होगा। हलवा कोष्टी में तो पता नहीं कितने लोग रिक्रूट हो गए, फिर सुप्रीम कोर्ट ने कईयों को फायदा दिया कईयों को नहीं दिया, फिर उसमें अनिल सोनोने का केस लगा, बहुत कंफ्यूजन हुआ। तो हम लोगों को क्या करना है, हमें सिर्फ भारत सरकार का ऑर्डर देखना है। अगर सुप्रीम कोर्ट का कोई भी जजमेंट आता है जो भारत सरकार को लगता है सबको लगना चाहिए, तो वो खुद ही सर्कुलेट कर देंगे। एम आई क्लियर? आगे बढ़े। यस सर। अब एक छोटा सा आर्टिकल बहुत जरूरी है सर, आपने मराठा आरक्षण के बारे में बात करते हुए बोला कि स्टेट और सेंटर की जो जाति न्याय लिस्ट है वो अलग अलग है, ऐसा अलग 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 तो ओबीसी के लिए अलग है, एससी एसटी के लिए अलग नहीं है। ये बहुत अच्छा सवाल आपने करा है, शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब की एक ही लिस्ट है जो सेंट्रल गवर्नमेंट मेंटेन करती है। स्टेट गवर्नमेंट कोई भी शेड्यूल कास्ट को शेड्यूल कास्ट घोषित नहीं कर सकती। तभी तो ये पंगा हुआ जो महाराष्ट्र सरकार ने हलवा कोष्ठी जातियों को शेड्यूल ट्राइब का सर्टिफिकेट दिया, वो सबके सब निरस्त क्यों हुए सुप्रीम कोर्ट के सामने? क्योंकि हलवा कोष्ठी तो शेड्यूल ट्राइब है ही नहीं। शेड्यूल ट्राइब की अगर आप लिस्ट में देखेंगे तो एक ही जाति है, वो हलवा कौमा हलबी। लेकिन महाराष्ट्र में वो क्या करते गए, शेड्यूल ट्राइब को लिस्ट को वो हलवा कोष्ठी जो जाति थी या कोष्ठी जाति उनको भी शेड्यूल ट्राइब का सर्टिफिकेट देती रही और सारे के सारे निरस्त हो गए। तो ध्यान रखिएगा, ओबीसी की दो लिस्टें होती हैं, एक सेंट्रल गवर्नमेंट मेंटेन करती है, एक स्टेट गवर्नमेंट मेंटेन करती है। हेलो हेलो, मैं लिख देता हूं। देखिए ओबीसी की दो लिस्टें हैं, एक सेंटर और एक स्टेट की। तो हो सकता है सेंटर की जो लिस्ट है उसमें हम महाराष्ट्र में जाएं तो उसमें कई सारी जातियां हैं, ए बी सी डी ई एफ, और स्टेट में जाएं तो उसमें कोई जाति हो सकता है ए हो, बी ना हो, सी हो, डी हो। अब इसमें इसमें आपने मान लीजिए मराठा डाला है, लेकिन भारत सरकार की जो सेंटर की लिस्ट महाराष्ट्र में है उसमें मराठा कहीं नहीं है। तो अगर राष्ट्रीय केमिकल फर्टिलाइजर कॉर्पोरेशन में अगर कोई आज नौकरी ओबीसी की आप एडवर्टाइज करते हैं और कोई अप्लाई करता है जो मराठा है, जिसको स्टेट गवर्नमेंट से ओबीसी का सर्टिफिकेट मिला हुआ है, लेकिन अगर राष्ट्रीय केमिकल्स फैक्ट्री में आपने उसको आरक्षण दे दिया ओबीसी मानते हुए, तो गलत हो जाए। हेलो, इस बात को ध्यान रखिएगा। लेकिन याद रखिए शेड्यूल कास्ट या एक ही लिस्ट है सेंट्रल गवर्नमेंट, शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब की कोई स्टेट गवर्नमेंट की लिस्ट नहीं है अलग से। महाराष्ट्र जो है वो किसी भी जाति को शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब में नहीं डाल सकता है, और जब भी डालता है कोई भी डालता है वो सुप्रीम कोर्ट में जाता है और निरस्त हो जाता है। आपको याद होगा कि कुछ साल पहले उत्तर प्रदेश में जो चीफ मिनिस्टर जा रहे थे उन्होंने कई जातियों को शेड्यूल कास्ट की लिस्ट में डाल दिया, नोटिफाई भी कर दिया, लेकिन वो मामला हाईकोर्ट पहुंचा और हाईकोर्ट ने सारा निरस्त कर दिया, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट के पास शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब को छेड़ने की कोई पावर नहीं है। ओबीसी की अपनी अलग लिस्ट बना सकते हैं और बना रहे। एम आई क्लियर? तो अपना अपना माइक अगर आप थोड़ा सा म्यूट कर लें तो अच्छा रहेगा। माइक, अपने माइक को म्यूट कर दीजिए, जब भी आप नहीं बोल रहे हैं तो माइक को म्यूट कर दीजिए, उससे क्या है कि कोई साउंड नहीं आएगी दूसरे। नाउ एक बार आर्टिकल 335 को देख लीजिए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, उसमें कई केसेस लगे। ये आर्टिकल 335 ये कहता है कि शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब का जो आरक्षण होगा उसको ध्यान में तब रखा जाएगा कंसिस्टेंटली विद द मेंटेनेंस ऑफ एफिशिएंसी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन की एफिशिएंसी को ध्यान में रख के फिर आरक्षण शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब का करा जाएगा। इसीलिए भारत सरकार में
कई पोस्टें हैं जहां पे हमने आरक्षण नहीं करा है, क्योंकि एफिशिएंसी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन को भी ध्यान में रखना है, तो आर्टिकल 335 को ध्यान में रखते हुए कई जगह पे आरक्षण नहीं है। जैसे मैंने आपको कहा कि ग्रुप ए के प्रमोशन में नहीं, साइंटिफिक टेक्निकल पोस्ट जो ऊपर की पोस्टें होती है उसमें नहीं, सुपर स्पेशलिटी पोस्टें में नहीं। जैसे इसरो, आप बंबई मुंबई में है तो आप जानते हैं डिपार्टमेंट ऑफ एटमिक एनर्जी है, फिर इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, ये पूरा का पूरा डिपार्टमेंट जो है एग्जेम्प्टेड है रिजर्वेशन से। और उसका ये मतलब नहीं है कि वहां एससी एसटी साइंटिस्ट नहीं है। कई लोग ये समझते हैं कि जहां आरक्षण नहीं हो वहां एससी एसटी का लोग नहीं आ सकते, वहां पे भी एससी एसटी ओबीसी के लोग काम कर रहे हैं, लेकिन वो लोग वो हैं जो आरक्षण से नहीं आए, अपने मेरिट पे आए। अब इस जो आर्टिकल 335 है इसके बिना पे एक बहुत बड़ा केस लग गया, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये जजमेंट दे दिया कि प्रमोशन में आप शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब के लिए आरक्षण तो कर सकते हैं, लेकिन उनके लिए आप कोई रिलैक्सेशन नहीं कर सकते। सुप्रीम कोर्ट ने ये कह दिया, एस विनोद कुमार वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया, उन्होंने ये कह दिया कि आरक्षण तो प्रमोशन में हो सकता है क्योंकि संविधान अमेंड हो चुका है, लेकिन उसमें कोई रिलैक्सेशन नहीं हो सकता। और फिर सरकार ने क्या किया, इसमें फिर अमेंडमेंट करा और इसके नीचे एक पैराग्राफ और डाला, उसमें ये कह दिया कि प्रमोशन में रिलैक्सेशन और लोअरिंग ऑफ स्टैंडर्ड्स हम प्रमोशन में शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब के लिए कर सकते हैं। तो इस बात को दोबारा से आप देख लीजिए, आज आपको भारत सरकार का कोई ऑर्डर नहीं चाहिए। जब मैं आपको दिखा रहा हूँ ये पूरा संविधान दिखा रहा हूँ, ये चाहे भारत सरकार हो, केंद्र सरकार हो, राज्य सरकार हो, ऑटोनोमस बॉडी हो, कॉरपोरेशन हो, सब पे लगता है। इसीलिए मैं सबको संविधान पहले दिखाता हूँ, क्योंकि संविधान के खिलाफ कोई भी ऑर्डर कोई भी कंपनी नहीं बना सकती। तो प्रमोशन में भी आप रिलैक्सेशन और लोअरिंग ऑफ स्टैंडर्ड्स कर सकते हैं, हाँ केवल शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब के लिए, जैसे मैंने कहा ओबीसी के लिए आरक्षण नहीं। एम आई क्लियर, यहां तक बातें सही है? अगर ये सही है तो अब मैं आगे बढ़ूंगा और फिर आपके साथ अगला टॉपिक डिस्कस करूंगा कि परसेंटेज कितना लगता है। उसको जरा देख लीजिए कि परसेंटेज कितना लगता है। अब एक बार जल्दी से इसको देखिए कि हमने जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड किया वो ऐसे किया, पहले हमने 16(4)(a) डाला 77th अमेंडमेंट में, 81st अमेंडमेंट में 16(4)(b) डाला, और अभी जो मैंने प्रोविजो की बात करी है वो 82nd अमेंडमेंट में डाला, और 85th अमेंडमेंट में हमने प्रमोशन में सीनियोरिटी भी शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब को दे दी। लेकिन एक व्यक्ति था, अब ये बहुत जरूरी है, जिसका नाम था नागराज, वो कोर्ट में चला गया और उसने सारे अमेंडमेंट को चैलेंज किया। उसने कहा ये सारे अमेंडमेंट गलत हैं, सुप्रीम कोर्ट से ये गुजारिश की कि आप इन सारे अमेंडमेंट को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दो, मगर सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि सारे के सारे अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड। अब इस बात को ध्यान से देख लीजिए, ये एक नया मोड़ आ रहा है रिजर्वेशन में, इसलिए मैं चाहता हूं आप इसको सब समझ लें। तो नागराज में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि सारे के सारे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हैं वैलिड, मगर उन्होंने यह कहा कि सब लोग इस बात को ध्यान में रखें कि ये एनेबलिंग प्रोविजन है, स्टेट अगर रिजर्वेशन करना चाहे तो ही कर सकती है, और अगर करना भी चाहे तो उन्होंने ये कहा है कि प्रमोशन में अगर वो रिजर्वेशन करना भी चाहे तो उनको क्वांटिफाइबल डेटा लाना पड़ेगा, डेटा इकट्ठा करके हमें ये दिखाना पड़ेगा कि जिन जातियों के लिए आप रिजर्वेशन कर रहे हैं वो अभी भी बैकवर्ड हैं या नहीं। तो उन्होंने तीन कंडीशन सुप्रीम कोर्ट ने 2006 में नागराज जजमेंट में ये रख दी, और इसकी बड़ा बहुत ही समस्याएं आई इस पे। इसको एक बार ध्यान से देख लीजिए, पहली कंडीशन उन्होंने कहा कि भाई क्वांटिफाइबल डेटा लाओ, डेटा ढूंढ के लाओ भाई कितने एससी एसटी हैं, और पहले ये बताओ क्या वो बैकवर्ड हैं अभी भी 70 साल बाद। और अगर बैकवर्ड हैं भी तो पहले ये दिखाओ क्या वो इनएडिक्वेटली रिप्रेजेंटेड हैं सरकारी पोस्टों में, डेटा इकट्ठा करो, ऐसे रिजर्वेशन से अलाउड नहीं कर सकते हम, क्योंकि प्रमोशन में रिजर्वेशन कोई राइट नहीं है, वो एनेबलिंग मैकेनिज्म है। फिर उन्होंने कहा कि 335 को भी ध्यान में रखना पड़ेगा, एफिशिएंसी इन एडमिनिस्ट्रेशन कॉम्प्रोमाइज नहीं होनी चाहिए, और तीसरी बात उन्होंने ये कहा कि 50% की सीलिंग से ऊपर नहीं जा सकते। और अब बड़ी खतरनाक सी बात उन्होंने कही, उन्होंने कहा कि भाई एससी एसटी में भी क्रीमी लेयर
निकालो और उनको बाहर करो, यानी कि प्रमोशन में जो शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब को आप रिजर्वेशन दे रहे हैं उनमें वो शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब को बाहर निकालना पड़ेगा जो क्रीमी लेयर में फॉल करते हैं। भारत सरकार ने अभी तक कोई क्रीमी लेयर का शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब का ऑर्डर नहीं निकाला, इसीलिए भारत सरकार ने इसको चैलेंज किया, दोबारा सुप्रीम कोर्ट के सामने रिव्यू पिटीशन डाली और एक नया केस था जरनैल सिंह वर्सेस लक्ष्मी नारायण गुप्ता जिसका जजमेंट सिर्फ 1.5 साल पहले आया है, 2 साल पहले। इसमें कॉन्स्टिट्यूशन बेंच थी और भारत सरकार ने यह कहा कि भाई नागराज का जजमेंट जिसमें उन्होंने ये कहा है कि शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब का बैकवर्डनेस चेक करो ये सही नहीं है, क्योंकि इंदिरा सानी ने भी ऐसा नहीं कहा था, आप इसको लार्जर बेंच को रेफर करो। तो सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि हम इसको लार्जर बेंच को रेफर नहीं करेंगे, लेकिन 3 कंडीशन में से उन्होंने 1 कंडीशन हटा दी। उन्होंने ये कहा कि शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब की बैकवर्डनेस चेक करने की कोई जरूरत नहीं है, अगर कोई भी आदमी शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब है तो वो बैकवर्ड ही माना जाएगा, उसको बैकवर्डनेस चेक करने की कोई जरूरत नहीं है। मगर देखिए लक्ष्मी नारायण, उन्होंने ये कह दिया दोबारा से कि शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब में क्रीमी लेयर को बाहर निकालो, वरना ऐसा ना हो कि प्रमोशन में भी रिजर्वेशन शेड्यूल कास्ट वो शेड्यूल ट्राइब रिजर्वेशन का फायदा ले जाएं जो ऑलरेडी फॉरवर्ड हैं और एससी एसटी का फायदा ले चुके। तो लक्ष्मी नारायण में उन्होंने ये कह दिया और अब 2020 का जजमेंट है, अप्रैल 2020 का, छेबरोलू लीला प्रसाद राव वर्सेस स्टेट ऑफ आंध्र प्रदेश, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने पैरा 153 में ये कह दिया। एक बार इसको आप दोबारा ही पढ़ लीजिए, खुद ही पढ़ लें तो ज्यादा अच्छा रहेगा, फिर हम आगे बढ़ेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि एससी एसटी में से परसेंटेज वही रहने दो 15.5, लेकिन बेनिफिट ट्रिकल डाउन तभी होगा जो नीडी शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब है उनका रिजर्वेशन वो लोग ना ले लें जिन वो 70 साल से जो रिजर्वेशन ले रहे हैं। तो शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब में क्रीमी लेयर वाली बात ने एक बार दोबारा से सुप्रीम कोर्ट ने 2-3 लगातार जजमेंट दे दिए हैं जिसमें ये बात सामने आ गई। वो दूसरी बात है कि अभी भी मैटर जो है भारत सरकार के पास है, भारत सरकार अभी इसमें कोई ऑर्डर नहीं निकाला, लेकिन इन जजमेंट्स के बेसिस पे कई लोग कोर्ट में जा रहे हैं और हाईकोर्ट से ऑर्डर लेके आ रहे हैं कि भाई प्रमोशन में रिजर्वेशन होना नहीं चाहिए, इनको नहीं मिलेगा उसको नहीं मिलेगा, ये मामला फिर से तूल पकड़ लिया। Am I clear? कोई सवाल है तो अभी 5 मिनट हम एक सवाल ले लेते हैं, फिर हम ओबीसी के क्रीमी लेयर पे आ जाते हैं। कोई सवाल है तो बता दीजिए मुझे। बोलिए सचिन जी। सर ये प्रमोशन में रिजर्वेशन अभी है क्या? हाँ बिल्कुल है, देखिए प्रमोशन में रिजर्वेशन तो संविधान में लिखा हुआ है देना है, मगर अपना आरसीपी में तो ऐसा होता नहीं है, सबको एक साथ ही प्रमोशन मिलता है। नहीं रिजर्वेशन में प्रमोशन है, लेकिन आप अपने ऑर्गेनाइजेशन की बात कर रहे हैं तो आपको देखना पड़ेगा कि आपके यहाँ प्रमोशन वैकेंसी बेस्ड है या टाइम बाउंड है। अगर टाइम बाउंड है तो फिर तो कोई रिजर्वेशन नहीं है उसमें। टाइम बाउंड है, आपको मैं पूछा कि सेंट्रल गवर्नमेंट का रिजर्वेशन पॉलिसी और इसका रिजर्वेशन पॉलिसी सेम है तो फिर हमारे यहाँ भी टाइम बाउंड, हमारे यहाँ भी जहाँ पे टाइम बाउंड प्रमोशन है वहां आरक्षण नहीं, आरक्षण केवल वहां पे है जहाँ पे वैकेंसी पे प्रमोशन होता है। मान लीजिए 10 लोग एलिजिबल हैं लेकिन 2 ही लोग प्रमोशन होगा क्योंकि 2 ही वैकेंसी है, तो वहां आरक्षण लगाना पड़ेगा। हमारे यहाँ पे भी जो टाइम बाउंड प्रमोशन है वहां आरक्षण नहीं, तो आरक्षण जो प्रमोशन में है वो केवल उस पे है जो रिजर्वेशन वैकेंसी बेस्ड है, जो टाइम बाउंड है वहां पे नहीं। मतलब इतने साल पूरे हुए तो कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट्स या कोई एग्जाम देके फिर वो ऊपर चले जाएंगे।
अभी डे बाय डे जो कंपनी का डिसरेंजमेंट हो रहा है, प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, तो वहाँ पे तो रिजर्वेशन पॉलिसी कब तक चलेगी? वहाँ पे तो फिर रिजर्वेशन नहीं रहेगा तो नौकरी वहाँ पे मिलेगी नहीं। हाँ नहीं, प्राइवेट में तो है ही नहीं है। अभी तो सब कंपनी प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, डिसरेंजमेंट हो रहा है, सभी पीएसयू का। तो फिर ये तो जब तक ये तो सरकारी सरकार में है हम, तब तक आरक्षण है। एससीएसटी ओबीसी पे तो सही अन्याय है, क्योंकि इंडिया में रिजर्वेशन पे सिर्फ 3% ही जॉब है, और उसमें भी अगर प्राइवेटाइजेशन हो रहा है तो फिर ये तो पूरा सर अन्याय है। तो आरक्षण तो सिर्फ उन्हीं, आपने 16-4 देखा ना, 16-4 16-4 ये कहता ना कि आरक्षण कहाँ है। देखिए आरक्षण अगर आप देखेंगे आरक्षण कहाँ पे है, आरक्षण तो सिर्फ लिखा हुआ है सर्विसेज अंडर द स्टेट, सरकारी नौकरियों में ही आरक्षण का मामला है क्लॉज 4 में, प्राइवेट में नहीं है। टाटा बिरला में अगर आप जियो रिलायंस में नौकरी ढूंढने जाएंगे तो वो थोड़ी ना 15% 7.5% 27% लगाएंगे। तो संविधान में ही प्रावधान नहीं है, तो प्राइवेट सेक्टर में तो है ही फिलहाल, आज नहीं है, मैं तो आज की बात कर रहा हूँ। और बताइए। ठीक है सर, a question in the chat, can an employee who has got job in general category after some years of service be converted to OBC category? Yeah, why not? When he applied, उसके पास हो सकता OBC category reservation का certificate ही नहीं था। अब वो certificate अगर procure कर लेता है तो आने वाले time में जो भी reservation के फायदे होंगे वो मिलेंगे उसको। Backdate से तो वो नहीं मांग सकता, लेकिन अब जो मिलेगा वो मिल जाएगा उसको। देखिए ऐसा है कि सर्टिफिकेट लेना बड़ा मुश्किल काम है। अगर आप डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के ऑफिस में जाएंगे तो धक्के खाने पड़ते हैं आप सर्टिफिकेट बनवाने में। तो कई लोग क्या होता है, जब नौकरी निकलती है उनके पास सर्टिफिकेट नहीं होता है तो वो वैसे ही अप्लाई कर देते हैं, लेकिन जब नौकरी मिल गई, उसको मिल गई, मान लीजिए अनरिजर्व में भी तो वो आ सकता है, कम्पीट कर सकता है, तो उसको मिल गई नौकरी। अब वो 4 साल बाद उसके पास ओबीसी का सर्टिफिकेट आ गया, तो अब वो उस ओबीसी के सर्टिफिकेट के बेसिस पे अब जो फायदे आने वाले टाइम में मिलेगा वो ले सकता है। एम आई क्लियर? तो जनरल कैटेगरी में अगर आपने ले लिया है, लेकिन अपना आइडेंटिटी छुपाना नहीं है। अगर मान लीजिए आप शेड्यूल कास्ट हैं या शेड्यूल ट्राइब हैं और आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है, आपने गलती से ये लिख दिया है कि भाई मैं जनरल हूं, वो गलत हो जाएगा, वो सप्रेशन ऑफ इंफॉर्मेशन हो जाएगा। तो वैसे तो मेरी समझ के हिसाब से तब भी मिलना चाहिए, लेकिन हमने ये मैटर नेशनल कमीशन शेड्यूल कास्ट और नेशनल कमीशन शेड्यूल ट्राइब से टेकअप करा था। उनका ये कहना था कि अगर कोई एससी या एसटी है वो अपने आप को जनरल डिक्लेयर करके, तो उसको फिर बाद में फायदा नहीं मिल सकता। इसीलिए आप अपने को छुपाए ना, अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है तो आप बोल दीजिए मेरे पास सर्टिफिकेट नहीं, क्योंकि मैं इसमें नहीं जा रहा हूँ, ये हमारा टॉपिक नहीं है। भारत सरकार ने ये भी इंस्ट्रक्शंस निकाल रखे हैं कि अगर कोई शेड्यूल का शेड्यूल ड्राइव है, वो कोई भी प्राइमा फेसा ही एविडेंस लाता है कि मैं शेड्यूल का शेड्यूल ड्राइव, हो सकता है उसके पास सर्टिफिकेट नहीं हो, तो भी उसको एससी एसटी मानते हुए सरकारी नौकरी में रखा जाएगा, और सरकार चिट्ठी लिखेगी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को कि हमारे पास एक कैंडिडेट आया है जो एससी प्राइमा फेसा एविडेंस दिखा रहा है, मान लीजिए अपने पिता का, चाचा का। तो सरकार डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर को चिट्ठी लिखेगी भाई इसके नाम पे सर्टिफिकेट इश्यू करो। तो झूठ ना बोलें आप, अगर आप एस सी एस टी हैं, ओबीसी हैं, तो आप लिखें एस सी एस टी ओबीसी और लिखें मेरे पास सर्टिफिकेट नहीं है, मैंने डाल रखा है, मेरे पास अप्लाई कर रखा है, नहीं मिला है। और जो भी प्राइमा फेसा एविडेंस है, पिता का हो या चाचा का हो, मदर का हो, तो सरकार वो प्राइमा फेसा एविडेंस देख के आपको सरकारी नौकरी में रखेगी। ये भी इंस्ट्रक्शंस निकाल रखे हैं हमने, ये बड़े इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, तो इसमें हम नहीं जा रहे, टाइम कम है, इसीलिए हम सर्टिफिकेट में नहीं जा रहे हैं। ठीक है सर? हाँ जी बोलिए सर। अभी जो डेरे जी ने सवाल पूछा उसके रिगार्डिंग मेरा दूसरा सवाल है, ऐसा ही है सेम। हाँ बोलिए। कि क्या टाइम बाउंड प्रमोशन की पॉलिसी की वजह से रिजर्वेशन हैम्पर होता है क्या? नहीं, देखिए जब आपको प्रमोशन मिल ही रहा है टाइम बाउंड, तो रिजर्वेशन की आवश्यकता क्या? रिजर्वेशन का मतलब क्या है कि जब वैकेंसी कम हो सारे ऊपर एक साथ ना जा पा रहे, तो कॉमन सेंस वाली बात है। मान लीजिए कल को जो है बंबई के रेलवे स्टेशन में 1 मिनट में 10,000 ट्रेनें आ रही हैं, तो आप सीटों को रिजर्व थोड़ी ना करेंगे, जिसको चढ़ना चढ़ जाए, सीटें खाली जा रही हैं। रिजर्वेशन कब होता है? रिजर्वेशन तब होता है जब सीटें कम हो, लोग ज्यादा हो। तो प्रमोशन जब टाइम बाउंड हो रहा है, सब एक साथ ऊपर जा रहे हैं,
तो उसमें रिजर्वेशन की तो आवश्यकता ही नहीं है. रिजर्वेशन की आवश्यकता है जहां मैं काम कर रहा हूं. अब जैसे मैं डिप्टी सेक्रेटरी बना हूं, तो मैं डिप्टी सेक्रेटरी बना हूं 10 साल अंडर सेक्रेटरी रहने के बाद. क्यों? क्योंकि हर साल 2 वैकेंसी आती है, 3 वैकेंसी आती है. एलिजिबल 1000 लोग हैं, लेकिन प्रमोट कितने हो रहे हैं? जितनी वैकेंसी डिप्टी सेक्रेटरी में आ रही है. क्योंकि डिप्टी सेक्रेटरी की टोटल कुल मिला के 500 पोस्टें हैं, 501 नहीं हो सकती वो. और अंडर सेक्रेटरी में 3000 लोग बैठे हुए हैं, सबके सब एलिजिबल हैं. तो 3000 के 3000 लोग डिप्टी सेक्रेटरी नहीं बन सकते. अगर 3000 के 3000 लोग डिप्टी सेक्रेटरी बन सकते तो आरक्षण की तो आवश्यकता ही नहीं. तो ये बात समझ लीजिए एक बार. अब मैं आपको जल्दी से ये दिखाता हूं कि क्रीमी लेयर जो वाला, जो ओबीसी वाला इशू है, उसको एक बार देख लीजिए, वरना हम खत्म नहीं कर पाएंगे. देखिए क्रीमी लेयर की कहानी, आपको मेरा पावर पॉइंट दिख रहा है ना? जी. हाँ, क्रीमी लेयर की कहानी शुरू हुई थी जब 27% रिजर्वेशन हमने निकाला था 1990 में. सुप्रीम कोर्ट में वो 1992 में चैलेंज हुआ और सुप्रीम कोर्ट ने कहा भाई क्रीमी लेयर निकालो. भारत सरकार ने नहीं कहा था. अगर आज अगर सुप्रीम कोर्ट आज नहीं कहती, तो आप ये मान के चल लीजिए ओबीसी की जितनी भी आरक्षण में नौकरी मिली है आज तक लोगों को, वो सब वो ओबीसी होते जो सारे के सारे कॉन्वेंट स्कूल में पढ़े हैं, जिनके पिताजी एमएलए हैं, माताजी प्रेसिडेंट है, ये है वो है, उनको मिलती सब. ये आज जो भी ओबीसी में लोग आए हैं, ये सब वो लोग आए हैं जो लोग जिनके माता पिता बहुत गरीब रहे. ये सिर्फ इसलिए आए हैं कि क्रिमिनल लेयर सुप्रीम कोर्ट ने कहा, वरना 27% की सारी क्रिमिनल लेयर की नौकरी, ओबीसी की नौकरी, सिर्फ ओबीसी में शक्तिशाली जो लोग हैं वो ले जाते. अब मिनिस्ट्री ऑफ वेलफेयर में एक कमिटी बैठी जिसने सजेस्ट किया क्राइटेरिया, और कमिटी की रिपोर्ट 93 में आई, और उसके बेसिस पे डीओपीटी ने एक ऑर्डर निकाल दिया. इस ऑर्डर को अगर आपने पढ़ा नहीं है तो ना पढ़िए कभी भी, क्योंकि बहुत बुरी तरह से कंफ्यूज हो जाएंगे आप. और इस ये ऑर्डर बड़ा कंफ्यूजिंग ऑर्डर निकला, क्योंकि भारत सरकार जब भी कोई ऑर्डर निकालती है उसमें ऑलवेज कुछ ना कुछ कंफ्यूजन पैदा कर ही देती. अब जब ये ऑर्डर निकला तो उसमें टोटल मिला के 6 क्राइटेरिया बनाए उन्होंने, कौन कौन से किन के बच्चे बाहर हैं. सबसे पहले ये देखिए, सन्स एंड डॉटर्स ऑफ. कई लोग इसको पढ़ते नहीं है और समझ में भी नहीं आता, खुद भी कंफ्यूज होते हैं औरों को भी कंफ्यूज करते हैं. यानी कि मान लीजिए कोई लड़की है जो ओबीसी की है, उसने किसी ऐसे ओबीसी से शादी कर लीजिए, डॉक्टर है, एक दिन के मान लीजिए वो 1,00,000 रुपए कमा रहा है, तो उस औरत को ओबीसी का बेनिफिट मिलेगा या नहीं मिलेगा? उसका पति दिन के 1,00,000 रुपए कमा रहा है, उसको उस ओबीसी का रिजर्वेशन का फायदा मिलेगा, क्योंकि हमें उसके पति से कोई मतलब नहीं है, हमें उसके माता पिता से मतलब है. इसीलिए कह रहा है सन्स एंड डॉटर्स ऑफ होल्डर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट, उनको रिजर्वेशन का फायदा नहीं मिलेगा. सन्स एंड डॉटर्स ऑफ सर्विस कैटेगरी के लोग जिनके माता पिता में कोई भी ग्रुप ए ऑफिसर है, उनके बच्चे बाहर हैं. सन्स एंड डॉटर्स ऑफ कोई भी गवर्नमेंट सर्वेंट जिसके ग्रुप बी अफसर है माता पिता, दोनों, एक नहीं दोनों. ग्रुप ए में कोई एक भी है तो भी बाहर, ग्रुप बी में दोनों अगर है तभी बाहर. एक बार इसको देख लीजिए, क्योंकि सवाल वहीं पे आएगा कि आपके यहां, आप एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, आपके यहां ग्रुप ए बी पोस्ट नहीं है, लेकिन आपके यहां समस्या क्या है, उसको समझने से पहले आपको भारत सरकार का समझना पड़ेगा. अब अगर मान लीजिए मेरे पिताजी ग्रुप बी अफसर हैं भारत सरकार के, तो मुझे रिजर्वेशन का फायदा मिलेगा या नहीं मिलेगा? आप पहले बताइए, हाँ या ना बोलिए. मिलेगा, क्योंकि पिताजी है, माताजी तो नहीं है. अब मेरे पिताजी की आमदनी अगर 8,00,000 से ज्यादा है, तब भी मुझे रिजर्वेशन का फायदा मिलेगा, मुझे सैलरी देखनी नहीं है. और अगर आप थोड़ा बहुत भी मंत्रालय के बारे में जानते हैं, तो भारत सरकार में जो सेक्शन ऑफिसर होता है वो ग्रुप बी अफसर होता है, और ऐसा कोई भी सेक्शन ऑफिसर नहीं है आज की तारीख में जिसकी साल की आमदनी 8,00,000 से ऊपर नहीं है. क्योंकि थोड़ा सा भी सीनियर सेक्शन ऑफिसर हुआ तो वो महीने के टोटल उसकी सैलरी 80,000-90,000 बनती, तो साल में 8,00,000 से ऊपर तो जाती जाती है, तो हमें तो उसकी सैलरी देखनी नहीं है, उसके बच्चों को रिजर्वेशन मिलेगा ही मिलेगा.
अब समस्या क्या आई कि ये टू जो सी है, ध्यान दीजिए भाइयों बहनों ध्यान से, मुझे मालूम है आप थक चुके हैं, मैं 5 मिनट का ब्रेक भी दूंगा आपको भी, मुझे मालूम है आप सब घर में हैं, पीछे से आवाजें आ रही है कि चाय बन गई है, लेकिन ध्यान से जरा आप, क्योंकि अगर आपने यहां मेरी बात नहीं सुनी तो समझ में नहीं आएगा। ये जो 2C है वो है एम्प्लॉइज इन द पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स एटसेट्रा। अब उसमें ग्रुप ए बी तो चक्कर था ही नहीं, तो भारत सरकार ने ये अंग्रेजी में ये लिखा कि भाई जो एम्प्लॉइज पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के लिए है उनके लिए ये वाला सरकार चलेगा, इनकम वेल्थ टैक्स। भाइयों बहनों सुन लो मेरी बात, क्योंकि अगर आपने मेरी बात नहीं सुनी कोई और नहीं बताने वाला, इसमें गिने गिनाए 3 या 4 लोग हैं जिन्हें समझ में आता है। तो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के लिए हमने क्या ऑर्डर निकाला कि उनकी इनकम टेस्ट, जो इनकम वेल्थ टेस्ट देखी जाएगी। अब भाई जब इनकम वेल्थ टेस्ट देखी जाएगी तो सबसे बड़ी समस्या क्या आई कि पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग की जो सैलरी है वो गवर्नमेंट वाली सैलरी तो है नहीं, वहां तो जो मजदूर है वो भी ओवर टाइम मिला के 8 लाख से ज्यादा ले रहा है। ड्राइवर है कोई मान लीजिए, वो भी जो सैलरी ले रहा होगा ओवर टाइम मिला मुलू के, और वो बोनस मिला के, क्योंकि इसमें सारी चीजें गिननी पड़ेंगी सैलरी में, बोनस सैलरी ओवर टाइम ऑनरेडियम सब। अब पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में भारत सरकार की तरह तो हिसाब है नहीं, वहां तो पता नहीं क्या क्या सिस्टम है, ये भी मिलेगा वो भी मिलेगा फलाना ढिकाना पता नहीं क्या मिलेगा। 8 लाख से ऊपर तो वहां मजदूर जो कुली है उसकी 8 लाख से ऊपर हो रही, तो पूरे हिंदुस्तान में कंफ्यूजन पैदा हो गया भाई। फिर मजदूर जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में, उसे तो 8 लाख के ऊपर वाले को तो कह रहे हैं कि क्रीमी लेयर है, और भारत सरकार में जो ग्रुप बी अफसर है जिसकी टोटल सैलरी हो सकता है साल में 13 लाख बन रही हो, उसको कह रहे हैं वो क्रीमी लेयर में नहीं आएगा, तो कंफ्यूजन हो गया बहुत बड़ा, और कंफ्यूजन चलता रहा। भाई कौन सी जल्दी पड़ी है यहाँ कंफ्यूजन, क्योंकि कंफ्यूजन तब है जब इतनी साफ तरह से जो मैं आपको बता रहा हूं तब समझ में आए, लोगों को तो यही समझ में नहीं आ रहा कंफ्यूजन क्या है। कोई कुछ बोल रहा है कोई कुछ बोल रहा है, बोलने वाले इंडिया में सब है, हर किसी आदमी को बोलना आता है, चाहे समझ में आए चाहे ना आए बोलते हम सब है। उसके बाद जब ये मामला सामने आया तो उसमें हमने एक प्रेजेंटेशन किया, मैंने इस तरह से लोगों को समझाया, मैंने कहा सर सरकार में ग्रुप बी ऑफिसर जो है, अगर बाप सिर्फ ग्रुप बी ऑफिसर तो उसके बच्चे रिजर्वेशन का बेनिफिट ले रहे हैं, चाहे उस ग्रुप बी ऑफिसर की सैलरी 10 लाख हो 20 लाख हो, लेकिन जो पीएसयू में बंदा है, चपरासी है, जो कुली है, और जो ड्राइवर है, क्लर्क है, वर्कमैन है, उसकी 8 लाख से ऊपर होते ही जब वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर में वो भरने जा रहा है अपना ओबीसी का सर्टिफिकेट, तो वो कह रहे हैं भाई इनकम टैक्स का रिटर्न लगाओ, इनकम टैक्स का रिटर्न लगाया तो 8 लाख से ऊपर है, कह रहे भाई यहां से दफा हो जाओ। जब ये बात लोगों को समझ में आई तो कैबिनेट में हमने मामला भेजा, और कैबिनेट ने ये देखिए 2C मैं अभी आपको दिखाता हूं, वो कह रहा है द क्राइटेरिया पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के लिए है, ये 2C समझ गए ना आप, 2C ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है द क्राइटेरिया इन्यूमरेटेड इन ए एंड बी अबव विल अप्लाई म्यूटेटिस म्यूटेटिस टू ऑफिसर्स होल्डिंग इक्विवेलेंट और कंपेरेबल पोस्ट इन पीएसयूज बैंक्स इंश्योरेंस एंड आल्सो टू इक्विवेलेंट और कंपेरेबल पोस्ट इन प्राइवेट एम्प्लॉयमेंट। अब प्राइवेट एम्प्लॉयमेंट कोई ना ग्रुप ए ग्रुप बी होता है, और बाद में लिखा पेंडिंग द इवेल्युएशन ऑफ द पोस्ट ऑन इक्विवेलेंट और कंपेरेबल बेसिस इन दिस इंस्टीट्यूशंस द क्राइटेरिया स्पेसिफाइड इन कैटेगरी 6 याद है आपको, ये कैटेगरी 6 विल अप्लाई टू द ऑफिसर इन दिस इंस्टीट्यूशन। तो मामला फिर सुप्रीम हमने कैबिनेट को भेजा, और कैबिनेट से हमने ये अप्रूव कराया है। अब इसको पहले आप ध्यान से देखें और उसके बाद देखिए और इसको आप पढ़िए पहले, क्योंकि आपका पढ़ना जरूरी है, मेरा समझाना जरूरी नहीं है, आपका पढ़ना जरूरी है, इसको पढ़िए और फिर हम चर्चा करते हैं।
सॉरी, मैं कह रहा था कि इसको पढ़ के आपको जरूर समझ में नहीं आया होगा, क्यों? क्योंकि भारत सरकार जब अंग्रेजी बनाती है तो पूरी कोशिश करती है कि उसको पढ़ के किसी को कुछ समझ में ना आए। विकास जी सही कह रहा हूं मैं? तो ये क्या कहना चाह रहा है, ये कहना चाह रहा है कि एग्जीक्यूटिव पोस्ट और मैनेजरियल लेवल की जितनी भी पोस्टें हैं वो सबके सब क्रीमी लेयर में आएंगे, यानी कि उसके नीचे के जो पोस्ट है वो क्रीमी लेयर में नहीं आएंगे, उनकी सैलरी आमदनी हमें दिख नहीं रही है। लेकिन इसमें एक एक्सेप्शन क्या किया है उन्होंने, उन्होंने कहा है जो मैनेजरियल लेवल के जो लोग हैं अगर उनकी आमदनी 6 लाख, अब इस 6 लाख को आप कितना पढ़ेंगे, 8 पढ़ेंगे, अगर मैनेजरियल लेवल का कोई व्यक्ति है उसकी आमदनी 8 लाख से ऊपर है तो उसके बच्चे क्रीमी लेयर में आएंगे। लेकिन अगर वो एग्जीक्यूटिव पोस्ट पे नहीं है, लोअर लेवल पोस्ट पे है, बेशक उसकी आमदनी 8 लाख से ऊपर है, उसके बच्चे क्रीमी लेयर में कभी नहीं आएंगे, उसको रिजर्वेशन का फायदा मिले। तो इसके बारे में डिपार्टमेंट ऑफ पर्सनल पब्लिक एंटरप्राइजेस आपको ऑर्डर इशू कर चुकी है। समझ में आ रहा है आपको, नहीं आ रहा, कोई डाउट है तो मुझे बताएं, मैं सामने बैठा हूं। बोलिए, तो सीधी सी बात है, राष्ट्रीय केमिकल फर्टिलाइजर लिमिटेड में जो मैनेजरियल लेवल एग्जीक्यूटिव लेवल के लोग हैं उनके सबके बच्चे क्रीमी लेयर से बाहर हैं, सबके सब सब बच्चे क्रीमी लेयर में आएंगे। लेकिन अगर उसमें मैनेजर लेवल में कोई है, वैसे ऐसा होगा नहीं, अगर मैनेजर लेवल में कोई भी ऐसा व्यक्ति है जिसकी आमदनी 8 लाख से कम है तो ही विल नॉट बी कंसिडर्ड इन द क्रीमी लेयर, बस ये कह दिया है। बाकी नीचे लेवल का तो देखना ही नहीं है, सैलरी दे आर ऑल विद इन द रिजर्वेशन, वो क्रीमी लेयर में आएंगे ही नहीं। तो दो तरह के राष्ट्रीय केमिकल फैक्ट्री में दो तरह के लोग हुए, एक मैनेजर लेवल से ऊपर वाले, मैनेजर लेवल से ऊपर, एक नीचे वाले। नीचे लेवल तो सारे के सारे क्रीमी लेयर में कभी नहीं आएंगे, ऊपर वाले में सारे के सारे क्रीमी लेयर में आएंगे, केवल जिनकी आमदनी 8 लाख से कम है वो नहीं आएंगे। ठीक है, इज दैट क्लियर? कोई सवाल? अब आप इसको देखिए, एक 5 मिनट का ब्रेक लेते हैं, अभी बज रहे हैं 12:25, कितने बज रहे हैं आपकी घड़ी में, तो 12:35 पे हम मिलेंगे, 10 मिनट का एक गैप ले लीजिए आप। वो वाइफ बुला रही है पीछे से चाय के लिए, तो
डाउनलोड भी कर लीजिएगा. Establishing equivalence of post in central public sector undertakings, banks, insurance institutions with post in government for establishing creamy layer criteria. 6 अक्टूबर 2017 का निकला हुआ ये ऑर्डर. और इसमें ये पैरा 5.2 में आपको दिखा रहा था जो कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया है. तो डीओपीटी ने ऑर्डर निकाल दिया और सोशल जस्टिस को भी कह दिया है कि डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइज, डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विस कि आप अपने अंडर अंडरटेकिंग को ऑर्डर दे दे. उन्होंने भी निकाल दिया, इसी ऑर्डर को आगे भेज दिया है. इसमें जो मैं आपको कह रहा था वो ये है, ये कैबिनेट नोट है. कैबिनेट नोट का जो है पैरा 5.2 इंप्लीमेंट करने को लिए कहा है. तो डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेस को देखेंगे आप तो साफ साफ इसमें लिखा हुआ, Keeping in view the central public sector undertakings are categorized into four schedules A, B, C, D with different levels of pay scales on IDA pay pattern. इसको एक बार देखिए आप, जो लोग आ चुके हैं वो देखें वरना आने के बाद शुरू कराएंगे. सब लोग नहीं आए लगता है. सब लोग आ गए, शुरू करें. देखिए ये मैं ऑर्डर दिखा रहा था आपको, डीओपीटी का ऑर्डर. इसको आप डाउनलोड करके खुद भी पढ़िएगा, ये वेबसाइट पे लगा हुआ है डीओपीटी का ऑर्डर 6 अक्टूबर 2017 जिसमें एस्टैब्लिशिंग इक्विवेलेंस ऑफ पोस्ट इन सीपीएस अंडरटेकिंग्स विद बैंक्स कॉर्पोरेशंस एटसेट्रा है. तो इसमें वो पैराग्राफ जो कैबिनेट ने अप्रूव करा है वो ये है, ये वाला पैराग्राफ कि ऑल एग्जीक्यूटिव लेवल पोस्ट दैट इज बोर्ड लेवल एग्जीक्यूटिव्स एंड बिलो बोर्ड लेवल एग्जीक्यूटिव्स व्हिच आर मैनेजरियल लेवल पोस्ट विल बी कंसीडर्ड एज क्रीमी लेयर. उसमें सिर्फ ये है कि सब्जेक्ट टू द प्रोविजो दैट दोज एग्जीक्यूटिव्स हुज एनुअल इनकम एज पर क्राइटेरिया गिवन इन सो एंड सो इज मोर देन 6 लाख, अब इसको 8 लाख पढ़े, विल नॉट बी कंसिडर्ड क्रीमी लेयर. यानी कि वर्कर्स में तो हर कोई आदमी जो है वो ओबीसी के रिजर्वेशन के लिए बेनिफिट है, उसके क्रीमी लेयर का सवाल ही नहीं है, E1 E2 जो भी है. ऊपर मैनेजर लेवल पे जो है उनके लिए अगर 6 लाख 8 लाख से कम भी है तो भी वो क्रिमी लेयर में नहीं आएंगे. बैंक्स का हमने अलग निकाला है, जूनियर मैनेजमेंट स्केल को हमने माना है क्लास 1, उसके नीचे सबको मिलेगा, क्लर्क पीएन सबको मिलेगा. तो ये ओएमबी आप जरूर देख लीजिएगा, इससे कोई डाउट नहीं आएगा आपको क्रिमी लेयर में. और अभी कोई ऑर्डर नहीं निकला है कोई सैलरी वैलरी इंक्लूड करनी है, सवाल ही नहीं है सैलरी इंक्लूड करने का. फिर तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के आधे लोग जो है क्रिमी लेयर में आ जाएंगे, ग्रुप भी. ओके,
अब मैं देखिए एक बार आपको सबसे इम्पोर्टेंट बात डिस्कस कर लेता हूँ, जो है मेरे हिसाब से सबसे जरूरी है, क्रीमी लेयर। लेकिन आप लोग सब यहाँ पे हैं तभी मैं डिस्कस करूंगा, वरना नहीं हो पाएगा डिस्कशन। ओन मेरिट का जो कॉन्सेप्ट है वो उसको देख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं समझता हूँ सारे लोग प्रेजेंट हैं या नहीं है मुझे समझ में नहीं आ रहा है। देखिए ओन मेरिट, या सब लोग आ गए क्या? एक बार यस नो कुछ बोल दीजिए, चैट पे लिख दीजिए, क्योंकि मैं शुरू कर दूंगा फिर समझ में नहीं आएगा बाकी। राम राव जी मुझे दिख रहे हैं, विकास जी दिख रहे हैं, लेकिन बाकी लोगों का नहीं पता लग रहा। हाँ अरुण जी भी हैं, वाघमारे जी पता नहीं है नहीं है, पंकज जी का समझ में नहीं आ रहा है, सचिन जी भी दिख रहे हैं, थैंक यू, गणेश जी पता नहीं, गणेश जी भी हैं, ठीक है ओके। सो शैल आई स्टार्ट, शुरू करें? अब देखिए कॉन्सेप्ट ऑफ ओन मेरिट को देख लीजिए, बड़ा मेरे हिसाब से बहुत जरूरी है, बाकी इधर उधर की बात बेकार है। रिजर्वेशन जो भी डील कर रहा है उसको ओन मेरिट का कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए। देखिए ओन मेरिट का कॉन्सेप्ट क्या कह रहा है कि मान लीजिए किसी साल आप राष्ट्रीय केमिकल फर्टिलाइजर दो वैकेंसी एडवर्टाइज करती है, एक अनरिजर्व पे एक शेड्यूल ट्राइब पे, कोई भी पोस्ट ले लीजिए आप, पोस्ट को समझने में कुछ भी नहीं है, किसी भी दो वैकेंसी, मान लीजिए ये वैकेंसी आपकी है ड्राइवर की, ड्राइवर की आप जो है दो वैकेंसी एडवर्टाइज करते हैं, एक अनरिजर्व की और एक शेड्यूल ट्राइब की, और आप कई लोगों को बुलाते हैं रोल नंबर वाइज नेम वाइज, और उनके नंबर आप लिख देते हैं, ये नंबर उनको मिले हैं, मतलब गाड़ी चला के दे रहे हैं आप, जैसे भी दे रहे हैं, हो सकता है आप गाड़ी चलवा रहे हैं उसके बाद कोई नंबर वंबर डाल रहे हैं, कोई इंटरव्यू ले रहे हैं, कोई नंबर तो डालते ही होंगे आप, बिना नंबर के तो आप सिलेक्शन ही नहीं कर सकते। अब सवाल है कि हमें दो लोग लेने हैं, एक अनरिजर्व एक एसटी, किसको लें? तो आप कागज पेंसिल उठाइए अपना, जो कॉपी है उस पर जरा एक बार लिखिए किसको लेंगे, कौन से दो लोगों को लेंगे आप। मैं सबको ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि बस एक बार मन बना लीजिए आप, क्योंकि एक बार आप खुद करेंगे तो फिर समझ में जल्दी आसान होता है। लेना तो हमें दो ही है, हम चार ड्राइवर तो नहीं ले सकते। अगर मान लीजिए इस हिंदुस्तान में छह लोग पास होते और छह वैकेंसी होती ड्राइवर की, फिर तो क्या रिजर्वेशन और क्या रिजर्वेशन नहीं, सभी के सभी आ जाते नौकरी में। लेकिन मुश्किल क्या है कि 600 लोग पास होंगे, लेने हमें दो हैं, तो आपने रिजर्वेशन लगाया एक शेड्यूल ट्राइब को एक अनरिजर्व। मान लीजिए आपका रोस्टर में एक शेड्यूल ट्राइब का रहा, मैं कह रहा हूं किसको लेना है यहां से। रिजर्वेशन की जान है, अगर अभी इस एक्सरसाइज को आप कर रहे हैं तो आपको बहुत फायदा मिलेगा, क्योंकि रिजर्वेशन में ये सब बेकार है पढ़ना, कॉन्स्टिट्यूशन वॉन्स्टिट्यूशन इससे कोई फायदा नहीं है, फाइनली हमें लोग सिलेक्ट करने हैं और वो समझ में ना आए सारा काम गलत। बताइए अपना अपना जवाब चैट में लिखिए, चैट में। सिर्फ नाम लिखिए, ए बी या ए डी ए ई ए एफ ए जी, जो भी आप कहना चाहते हैं चैट में लिखिए। वन थर्टी फोर, ठीक है, कोई कह रहा है 134 यानी ए बी, फिर कोई कह रहा है ए बी, ए एंड बी, ठीक है, शरयू भी बोल रहे हैं ए एंड बी, विकास पाटिल ए एंड बी, ठीक है, और बाकी लोग 30 लोग हैं इस ग्रुप में। चैट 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 चैट, सचिन जी लिख रहे हैं ए, नहीं सचिन जी ए नहीं, हमें तो दो लोग ले रहे हैं ना, ए के अलावा भी तो किसी को लेना पड़ेगा। देखिए रेमिल हेरेंस जी कह रहे हैं कि ए एंड जी, कोई आदमी कोई कह रहा है ए एंड जी, ए ज्यादातर लोग ए एंड बी लिख रहे हैं, कोई कह रहा है ए एंड जी, कोई ए एंड सी भी कह रहा है, ए एंड सी के भी लिखिए, देखिए कितना कंफ्यूजन है, लेने दो हैं लेकिन कितने सारे जवाब आ रहे हैं, लेने दो लोग हैं लेकिन कोई कह रहा है ए बी, कोई कह रहा है ए सी, कोई कह रहा है ए जी। बताइए अगर दो की जगह 200 लेने होते तो 4000 जवाब होते हमारे पास। अनिल जी भी कह रहे हैं ए एंड बी, वेरी गुड, मैं चाहता हूं कि आप लिखें समझ में भी आ जाएगा। लेकिन इसमें देखिए अभी तक आपके पास एक डेटा नहीं है, उस डेटा के बिना आप इसका जवाब नहीं दे सकते, और वो डेटा क्या है,
कि कोई रिलैक्सेशन इन्होंने लिया है या नहीं लिया है। ये ए बी सी डी कैंडिडेट जो है, अगर इन्होंने कोई रिलैक्सेशन लिया है तब हमारा जवाब ए बी हो सकता है, वरना ए जी भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। सवाल ये है कि कोई रिलैक्सेशन लिया है या नहीं लिया है। मान लीजिए ए ने एज रिलैक्सेशन लिया है, ए क्या है शेड्यूल ट्राइब है, और उसने एज रिलैक्सेशन लिया है। अब ध्यान से सुनिए, अगर ए ने कोई एज रिलैक्सेशन लिया है तो फिर वह हम उसको अनरिजर्व्ड वाली वैकेंसी में नहीं डाल सकते। ध्यान से सुनिए एक बार, अगर ए ने एज रिलैक्सेशन ले रखा है, सबसे ज्यादा नंबर किसके हैं, ए के। आमतौर पे ए को कहां जाना चाहिए, ए को यहां जाना चाहिए अनरिजर्व्ड में, लेकिन ए ने क्या ले रखा है, एज रिलैक्सेशन। अगर इसने एज रिलैक्सेशन ले रखा है तो ए कहां जाएगा, ए जाएगा शेड्यूल ट्राइब वाली वैकेंसी, यानी ए का सिलेक्शन कहां होगा, शेड्यूल ट्राइब में। और अब एक वैकेंसी और है हमारे पास अनरिजर्व की, अनरिजर्व में कोई भी जा सकता है, शेड्यूल कास्ट भी जा सकता है, शेड्यूल ट्राइब भी जा सकता है, कोई भी जा सकता है। तो सबसे ज्यादा नंबर यहां किसके हैं, बी के, तो बी चला जाएगा अनरिजर्व। लेकिन अगर ए ने एज रिलैक्सेशन नहीं ले रखा है, ए ने कोई रिलैक्सेशन नहीं लिया है, रिलैक्सेशन क्या क्या होते हैं, एज रिलैक्सेशन, एक्सपीरियंस का रिलैक्सेशन, मार्क्स का रिलैक्सेशन, तो ए के नंबर सबसे ज्यादा है 84, सब में से सबसे ज्यादा ए के, और इसने कोई रिलैक्सेशन नहीं लिया है। अब ध्यान दीजिए भाइयों बहनों, अब हम ए को शेड्यूल ट्राइब में नहीं डाल सकते हैं। अब हमें ए को कहां डालना पड़ेगा, अनरिजर्व। और एक बार आपकी अनरिजर्व की वैकेंसी चली गई तो अब कौन सी वैकेंसी बची है आपके पास, शेड्यूल ट्राइब की। अब शेड्यूल ट्राइब वाली वैकेंसी में बी तो जा नहीं सकता कि वो जनरल है, सी भी नहीं जा सकता क्योंकि वो शेड्यूल कास्ट है, चाहे नंबर उसके ज्यादा है। तो सबसे ज्यादा नंबर वाला शेड्यूल ट्राइब कहां है हमारे पास, ये रहा जी, और जी अब कहां जाएगा, जी चला जाएगा। यानी इसका इसका आंसर में कौन सिलेक्ट होगा, एक ए सिलेक्ट होगा और एक जी सिलेक्ट, और पिछले वाले में कौन सिलेक्ट हुआ था, एक ए सिलेक्ट हुआ था, एक बी सिलेक्ट हुआ। भाइयों बहनों आप इसको ध्यान से देखिए, इसमें अगर आप गलती करेंगे तो किसी की जिंदगी बन रही है, किसी की बिगड़ रही है, समझ में नहीं आया तो बहुत मुश्किल हो जाती है। इसीलिए मैं लोगों से कहता हूं कि सबसे पहले जब भी आप वैकेंसी को भरें, चाहे आप एसोसिएशन में मेंबर हैं या चाहे आप कहीं भी हैं, सबसे पहले आप अनरिजर्व की वैकेंसी को भरें। अनरिजर्व में जितनी वैकेंसी है पहले उसे भरें, एससी एसटी वैकेंसी ना भरें पहले। हमने अक्सर ये देखा है, कई बार एससी एसटी एसोसिएशन वाले इस बात पे चिल्लाते हैं, जी पहले एससी एसटी वैकेंसी भरो, पहले नहीं भरनी है, वो तो गलत अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार रहे हैं। पहले क्या करना है, अनरिजर्व्ड की वैकेंसी को भरना है, और अनरिजर्व्ड में कोई भी आ सकता है, एससी भी आ सकता है, एसटी भी आ सकता है, ओबीसी भी आ सकता है। मगर एक शर्त है, अनरिजर्व्ड में अगर कोई एससी एसटी आएगा तो उसने कोई रिलैक्सेशन नहीं लिया होना चाहिए, अगर उसने रिलैक्सेशन लिया है तो वो यहां नहीं आए। समझ में आ रही मेरी बात आपको, अगर आपको मेरी बात समझ में आ रही है तो मेरे एक क्वेश्चन का जवाब दीजिए। मान लीजिए राष्ट्रीय केमिकल फर्टिलाइजर ने दो वैकेंसी अनरिजर्व्ड की एडवर्टाइज करी है और एक वैकेंसी शेड्यूल ट्राइब की एडवर्टाइज करी है, टोटल तीन वैकेंसी एडवर्टाइज करी है, तो इस वाले एग्जाम्पल के हिसाब से मुझे बताइए किस किस का सिलेक्शन होगा, अपने कागज पेंसिल पे लिखिए। मैंने क्या कहा है आपको, सबसे पहले किसका सिलेक्शन करना है हमें,
सबसे पहले हमें सिलेक्शन करना है अनरिजर्व वैकेंसी का, तो अनरिजर्व में कितनी वैकेंसी है हमारे पास, दो, तो यहाँ हम सबसे पहले दो भरेंगे, दो में से सबसे पहले किसको लेंगे हम, ए को, क्योंकि नंबर किसके हैं सबसे ज्यादा, ए के, मगर ए ने क्या ले रखा है, एज रिलैक्सेशन, तो वो इसमें नहीं आ सकता, तो कौन आ सकता, फिर यहाँ पे बी आ जाएगा, फिर इसके बाद इसमें दूसरा कौन आएगा, सी। अब देखिए सी जो है वो शेड्यूल कास्ट है और उसने कोई रिलैक्सेशन नहीं ले रखा है, अगर उसने कोई रिलैक्सेशन नहीं ले रखा है तो अनरिजर्व में वो आएगा और वो शेड्यूल कास्ट ऑन मेरिट शेड्यूल कास्ट कहलाएगा। अब ये शेड्यूल कास्ट है या शेड्यूल ट्राइब है या ओबीसी है, कोई भी, हमें कोई मतलब नहीं। और शेड्यूल, अब दो वैकेंसी पूरी हो गई अनरिजर्व की, अनरिजर्व की दो वैकेंसी थी, दोनों पूरी हो गई, अब हमें एक शेड्यूल ट्राइब लेना है। अब शेड्यूल ट्राइब कहां पे है सबसे ज्यादा नंबर वाला, जी, तो यहां पे जी आ जाए, तो कौन किस किस का सिलेक्शन होगा, बी, सी और जी। समझ में आ रहा आपको, ये देखिए क्वेश्चन करिए और आप समझ जाएंगे, नहीं करेंगे क्वेश्चन नहीं समझ में आएंगे। ठीक है, अब इस एग्जाम्पल को चेंज कर देते हैं, अब इसी एग्जाम्पल को दोबारा लिख लीजिए, हमें यहां पे दो अनरिजर्व लेने हैं और एक शेड्यूल ट्राइब लेना है, टोटल तीन लेने हैं। अब आप बताइए किस किस का सिलेक्शन होगा, वही बात, पहले क्या करना है, पहले अनरिजर्व लेने हैं, तो कागज पेंसिल में लिखिए अपना जवाब। कर लिया आपने, चैट में लिखिए, चैट में देखिए कितना अच्छा आप लोगों का रिस्पांस है, इतना अच्छा रिस्पांस तो मेरे को कभी नहीं मिला। ए बी जी, अनिल जी ने लिखा है ए बी जी, बाकी बताएं, शरीयू जी ने लिखा है ए बी जी, पीके ने लिखा है बी सी ए, पंकज जी ने लिखा है ए बी जी, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, जवाब गलत है उससे कोई घबराइए मत, आपको सॉल्यूशन अपना दिमाग लगाइए, अपने आप समझ में आ जाएगा, ए बी जी, ए बी जी, ज्यादातर लोग ए बी जी कर रहे हैं। अब हम देखते हैं कैसे होगा, देखिए सबसे पहले हमें अनरिजर्व लेना है, तो अनरिजर्व में कितनी वैकेंसी है, दो, एक और दो, तो सबसे पहले कौन आएगा, जिसके नंबर सबसे ज्यादा है, सबसे नंबर ज्यादा किसके, शेड्यूल ट्राइब के, 84 नंबर। अब सिर्फ हमें ये चेक करना है, इसने कोई रिलैक्सेशन तो नहीं ले रखा, इसने नहीं ले रखा रिलैक्सेशन, नहीं ले रखा तो हम उसको शेड्यूल ट्राइब में तो डाल ही नहीं सकते, हमें कहां डालना पड़ेगा, यहां डालना पड़ेगा उसको, ए, ए शेड्यूल ट्राइब है और ये शेड्यूल ट्राइब ऑन मेरिट है। उसके बाद एक वैकेंसी और है, अब नेक्स्ट नंबर सबसे ज्यादा किसके है, बी, वो जनरल है तो हमने बी को लिख दिया है, सबसे ज्यादा नंबर वाला यहां आ गया। सी का सिलेक्शन नहीं हुआ, देखिए पिछली बार सी का सिलेक्शन हो गया था, इस बार नहीं हो रहा है, क्यों, क्योंकि पिछली बार सी यहां पे आ गया था, लेकिन इस बार क्यों नहीं आया, क्योंकि ए जो है वो अनरिजर्व में आ गया है, अब शेड्यूल ट्राइब में नहीं आया ए, और अब शेड्यूल ट्राइब की एक वैकेंसी खाली है, उसमें कौन आएगा, जी, तो जी को हम यहां लिख लेंगे। अब ये भी शेड्यूल ट्राइब है, यानी कि हमने दो शेड्यूल ट्राइब ले लिए, एक और दो, लेकिन इस शेड्यूल ट्राइब को हम रिजर्वेशन में नहीं गिनेंगे, ये रिजर्वेशन में नहीं आया है, रिजर्वेशन रोस्टर में भी हम इसको लिखेंगे ऑन मेरिट, इसको हम शेड्यूल ट्राइब की गिनती में नहीं डालेंगे। इस बात को देखिए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ऑन मेरिट का, मैं चाहता हूं आप सब इसको समझे, क्योंकि यहां अक्सर गलतियां हो जाती है, अक्सर मैंने ये देखा है कि क्या होता है कि शेड्यूल ट्राइब आए, शेड्यूल कास्ट आए, ओबीसी, उसको अपने अपनी कैटेगरी में डाल देते हैं, वो गलत है, हमें ये देखना पड़ेगा कि उसने कोई रिलैक्सेशन नहीं लिया है, तब हम उसको ऑन मेरिट में डालेंगे और अनरिजर्व में डालेंगे, इस बात की क्लैरिटी होनी चाहिए।
ठीक है, कोई सवाल? अब आपके पास कोई सवाल है तो बोलिए। आगे बढ़े। अब मैं आपको हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन के बारे में बता देता हूँ, पीडब्ल्यूडी का जो रिजर्वेशन होता है, पर्सन्स विद डिसेबिलिटी वाला, क्योंकि इसमें पता नहीं क्यों इतना कंफ्यूजन आ रहा है, मैं लेकिन आपको एकदम से समझा देता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसको। देखिए, पहले आप याद रखिए कि पीडब्ल्यूडी का ऑर्डर जो लेटेस्ट है वो ये वाला ऑर्डर है, 2018 का ऑर्डर, 15 जनवरी 2018। इसको एक बार देख लीजिए, आपको मैं पूरा समझा दूंगा, कोई घबराने की जरूरत नहीं है। 15 जनवरी 2018 का ऑर्डर है और इसको हम बाद में देखेंगे, पहले आप पावर पॉइंट से समझ लीजिए इसको। देखिए, पीडब्ल्यूडी का जो रिजर्वेशन है, सबसे पहले आप देखिए कि उसकी लिस्ट हमें कहां मिलेगी। किसी भी डिपार्टमेंट को कोई डाउट है कि लिस्ट कहां मिलेगी, तो याद रखिए सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट की वेबसाइट है, वहां चले जाइए कि आपके यहाँ पे कौन सी पोस्ट आइडेंटिफाइड है या नहीं। अगर आपको अपनी कोई पोस्ट नहीं मिली, इफ यू डू नॉट फाइंड एनी पोस्ट इन योर ऑर्गेनाइजेशन इन दैट लिस्ट, उसका मतलब इट डज नॉट मीन इट इज एग्जेम्प्टेड, उसका मतलब ये नहीं है कि वो एग्जेम्प्टेड है। अगर आपको अपने डिपार्टमेंट में कोई भी पोस्ट पीडब्ल्यूडी की रिजर्वेशन से मुक्त करानी है, फ्री करानी है, तो आपको मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस को एक चिट्ठी भेजनी पड़ेगी, उनकी एक कमिटी बैठती है, केवल वो डिसाइड करते हैं कि भाई हाँ, ये मान लीजिए फैक्ट्री का काम है, यहाँ पे कोई केमिकल डालना है, तो विजुअली हैंडीकैप्ट हम नहीं ले सकते, वही बताएंगे। बाकी बाय डिफॉल्ट हर पोस्ट आइडेंटिफाइड, अगर आप उसको हटाना चाहते तो आपको उनके पास जाना पड़ेगा। इफ यू वॉन्ट एग्जेम्पशन यू विल हैव टू सेंड द केस टू मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट। 2016 को नया एक्ट आया है, पहले 1995 का एक्ट था, अब 2016 को एक्ट आया है। इस एक्ट के हिसाब से सेक्शन 33 कहता है कि रिजर्वेशन कहाँ लगाना है। अब उसके हिसाब से एप्रोप्रिएट गवर्नमेंट आइडेंटिफाई करेगी पोस्ट इन द एस्टेब्लिशमेंट्स विच कैन बी हेल्ड बाय रेस्पेक्टिव कैटेगरी, और वो एक एक्सपर्ट कमिटी बनाएगी और अंडरटेक करेगी पीरियोडिक रिव्यू हर 3 साल में कि कौन सी पोस्ट को, हो सकता है आज कोई पोस्ट एग्जेम्प्टेड हो लेकिन कल को नई टेक्नोलॉजी कोई आ जाए और वो पोस्ट आप समझते हैं कि भाई हाँ, अब हम इसमें ऑर्थोपेडिकली हैंडीकैप आदमी ले सकते हैं, तो हर 3 साल में आपको रिव्यू करना है। अब रिजर्वेशन कितना लगेगा, पहले 3% था, अब 4% है। 1% ब्लाइंडनेस लो विजन, 1% जो कान से सुनाई नहीं देता जिनको बहिर है, 1% लोकोमोटर डिसेबिलिटी इंक्लूडिंग सेरिब्रल पाल्सी, लेप्रेसी क्योर्ड, ड्वार्फिज्म, एसिड अटैक विक्टिम्स एंड मस्कुलर डिस्ट्रोफी। अब इसमें ये सब चीजें पहले नहीं थी, जैसे ड्वार्फ बौनापन नहीं था, एसिड अटैक विक्टिम पहले नहीं थे, अब डल गए, तो इन सबको मिला के 1% देना। और चौथी कैटेगरी जो पहले नहीं थी वो थी ऑटिज्म, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी, स्पेसिफिक लर्निंग डिसेबिलिटी, मेंटल इलनेस, ये मिलाकर और बाकी इन चारों को मिला के 1% और, यानी कि टोटल 4% हमें देना है। अब ये देना कैसे है, अब इसको देने से पहले एक सेक्शन 34 को समझ लिए, क्योंकि इसमें बहुत डाउट आता है। सेक्शन 34 कहता है, पहला प्रोविजो, कि रिजर्वेशन इन प्रोमोशन पीडब्ल्यूडी का भारत सरकार ऑर्डर निकालेगी तब होगा। पहले वाले एक्ट में नहीं था ये, अब जो एक्ट आया उसमें प्रमोशन में ऑटोमेटिक रिजर्वेशन पीडब्ल्यूडी का नहीं है, उसमें भारत सरकार एप्रोप्रिएट ऑर्डर निकालेगी। भारत सरकार ने अभी तक एप्रोप्रिएट ऑर्डर निकाला नहीं है, ठीक है। दूसरा वो ये कहता है प्रोविजो कि एग्जेम्पशन फ्रॉम रिजर्वेशन इन कंसल्टेशन विद द कमिश्नर और स्टेट कमिश्नर, तो आपको जैसे मैंने कहा सोशल जस्टिस भेजना पड़ेगा तभी एग्जेम्पशन मिलेगी। तीसरी बात कहता है कि जब किसी भी साल आप रिजर्वेशन को नहीं भर पाते तो उसको आपको कैरी फॉरवर्ड करना पड़ेगा और वो वैकेंसी खाली रखनी पड़ेगी। वेयर इन एनी रिक्रूटमेंट ईयर एनी वैकेंसी कैन नॉट बी फिल्ड अप सच वैकेंसी शैल बी कैरीड फॉरवर्ड, सच वैकेंसी शैल बी कैरीड फॉरवर्ड।
यानी कि आपने मान लीजिए पीडब्ल्यूडी के लिए मैं ऑर्थोपेडिक के लिए हैंडीकैप का कोई रिजर्वेशन निकाला, कोई कैंडिडेट नहीं मिला आपको, तो उस वैकेंसी को आप भर नहीं सकते, खाली रखना पड़ेगा। आप ये नहीं कह सकते कि जनरल ले लेते हैं, चलो कोई बात नहीं इस बार ना। अगले साल सक्सीडिंग ईयर्स में अगर सूटेबल पर्सन आपको ऑर्थोपेडिकली हैंडीकैप का नहीं मिला, इज नॉट अवेलेबल, इट मे फर्स्ट बी फिल्ड बाय इंटरचेंज अमंग दी फाइव कैटेगरीज। आप पांचों कैटेगरी में से किसी भी कैटेगरी का आदमी ले सकते हैं, और वो भी पांचों में से कोई कैटेगरी का आदमी नहीं मिला तो आप उसकी जगह पे कोई नॉन ऑर्थोपेडिकली या नॉन फिजिकली हैंडीकैप ले सकते हैं। मान लीजिए 2020 चल रही है, 2020 में राष्ट्रीय केमिकल फर्टिलाइजर ने एक वैकेंसी कोई एडवर्टाइज करी है ऑर्थोपेडिकली हैंडीकैप का, और ऑर्थोपेडिकली हैंडीकैप आपको नहीं मिला, तो आप 2020 में इस वैकेंसी को नहीं भर सकते हैं, खाली रखना पड़ेगा। 2021 में बाकी जो वैकेंसी आएगी उसके साथ इसको भी एडवर्टाइज करना पड़ेगा, एक ऑर्थोपेडिकली हैंडीकैप, लेकिन एडवर्टाइजमेंट में यह भी लिखना पड़ेगा कि ऑर्थोपेडिकली हैंडीकैप नहीं मिलता है तो हम ब्लाइंड या हियरिंग इंपेयर्ड ये दूसरे कैटेगरी का आदमी ले लेंगे अगर हमें ऑर्थोपेडिकली हैंडीकैप नहीं मिला। और अगर हमें पांचों कैटेगरी में से कोई नहीं मिला तो हम नॉन ऑर्थोपेडिकली नॉन पीडब्ल्यूडी आदमी ले सकते, नॉन पीडब्ल्यूडी भी ले सकते। तो एक्ट खुद ही कह रहा है कि पहले साल खाली रखो, अगले साल एक्सचेंज कर लो, एक्सचेंज में भी कोई आदमी नहीं मिला तो आप किसी और को रखो। यहां देखिए लास्ट में लिखा हुआ है शैल फिल अप दी वैकेंसी बाय अपॉइंटमेंट ऑफ ए पर्सन अदर देन ए पर्सन विद डिसेबिलिटी, जो डिसेबिलिटी नहीं है उसमें से जिसके भी सबसे ज्यादा नंबर है, तो आप एडवर्टाइजमेंट नहीं करेंगे ये बात तो लोग अप्लाई नहीं करेंगे। अगर आप सिर्फ अगले साल भी ऑर्थोपेडिकली हैंडीकैप लिख देंगे तो लोगों को क्या पता, तो ब्लाइंड या हियरिंग इंपेयर्ड वाला आदमी अप्लाई नहीं करेगा, तो आपको एडवर्टाइजमेंट में ये लिखना पड़ेगा। Am I clear? ये बात क्लियर है आपको, इस बात को देख लीजिए। अब इसको लगाने के लिए बड़ा सिंपल सिस्टम है, तो अब एप्लीकेबिलिटी कहाँ है, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट ग्रुप सी एंड डी, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट टू ग्रुप ए एंड बी, प्रोमोशन सो फार नो ऑर्डर्स। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसको देख लीजिए आप कि प्रोमोशन में पहले ऑर्डर था, अब आप देखिए, अब आप मैं आपको भारत सरकार के ऑर्डर पे ले जाता हूं। मैंने कहा कि इसका ऑर्डर जो है ये आया है 2018 में, और पुराना ऑर्डर था 2005 में था, तो दोनों ऑर्डर को खोल लेते हैं। ये पुराना ऑर्डर था 29 दिसंबर 2005 का, और अब जो ऑर्डर आया है ये 2005 का था और 2018 का ये ऑर्डर, दो ऑर्डर है हमारे पास। अब 2005 का जो ऑर्डर था उसमें देखिए रिजर्वेशन प्रोमोशन वाली जो बात थी वो मैं आपको दिखाता हूं। देखिए अगर आपको दिख रहा होगा तो ये देख लीजिए, जो पुराना ऑर्डर था उस पे साफ साफ लिखा हुआ था पैरा नंबर 15। पैरा नंबर 15 क्या था, इफेक्टिव रिजर्वेशन मेंटेनेंस ऑफ रोस्टर्स। उसमें लिखा हुआ था कि ऑल एस्टेब्लिशमेंट शैल मेंटेन 100 पॉइंट रोस्टर फॉर ईच ग्रुप ए पोस्ट फिल्ड बाय डायरेक्ट रिक्रूटमेंट, ग्रुप बी पोस्ट फिल्ड बाय डायरेक्ट रिक्रूटमेंट, ग्रुप सी पोस्ट फिल्ड बाय डायरेक्ट रिक्रूटमेंट। ये बात देखिए ध्यान से, ग्रुप सी पोस्ट फिल्ड बाय प्रोमोशन, तो ग्रुप सी पोस्ट जो प्रमोशन से भरी आती थी उसमें आपको अलग से रोस्टर बनाना था। पहले ऑर्डर में ये था, ये 2005 का ऑर्डर है, ये 2005 का ऑर्डर दिखा रहा हूं मैं आपको। अब 2018 का ऑर्डर यही वाला पैराग्राफ देखिए, ये 2018 का ऑर्डर है, इसका जो सेम पैराग्राफ है वो 15 की जगह 11 है, एक मिनट, हाँ सॉरी 11 नहीं है, ये है 7 इफेक्टिंग रिजर्वेशन।
इसमें देखिए कहीं प्रमोशन का जिक्र नहीं है, ये कह रहा है कि वन ईच फॉर ग्रुप ए पोस्ट फिल्ड बाय डायरेक्ट रिक्रूटमेंट, ग्रुप बी पोस्ट फिल्ड बाय डायरेक्ट रिक्रूटमेंट एंड ग्रुप सी पोस्ट बाय फिल्ड बाय डायरेक्ट रिक्रूटमेंट। यानी कि प्रमोशन का ऑर्डर भारत सरकार ने अभी भी नहीं निकाला है, क्योंकि भारत एक्ट कहता है सेक्शन 34 ये कहता है कि जब ऑर्डर भारत सरकार अलग से ऑर्डर निकालेगी, तो भारत सरकार ने ऑर्डर कोई इसका नहीं निकाला। एम आई क्लियर? तो अभी आपको सिर्फ सीधी भर्ती में ही रिजर्वेशन पीडब्ल्यूडी का लगाना है, प्रमोशन में नहीं लगाना। जब भी भारत सरकार ऑर्डर निकालेगी उसके बाद, क्योंकि मैटर फिर सुप्रीम कोर्ट के सामने है और जो पीडब्ल्यूडी का एसोसिएशन है वो गए हुए हैं, उन्होंने कहा अभी नहीं निकाला, तो अब देखते हैं क्या कहती है सुप्रीम कोर्ट, लेकिन फिलहाल कोई ऑर्डर नहीं है हमारे। एम आई क्लियर? कोई डाउट है तो बताइए। अब अगर आपको मैं कुछ सवाल पूछता हूं और आप उसके जवाब मुझे दीजिए, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, शीशे की तरह साफ हो जाएगा। अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, कागज पेंसिल ले लीजिए, आप तैयार होकर बैठ जाइए, इन सवालों के जवाब देते रहिए, आपको रिजर्वेशन मास्टर बन जाएंगे आप। मान लीजिए राष्ट्रीय केमिकल फर्टिलाइजर जो है वो एक एडवर्टाइजमेंट निकालती कि उनको 4 अनरिजर्व लेने हैं, 1 ओबीसी लेना है, 1 शेड्यूल ट्राइब लेना है और 1 शेड्यूल कास्ट लेना है, और ये 16 लोग जो हैं राष्ट्रीय केमिकल फर्टिलाइजर ने जब एग्जाम लिया तो ये 16 लोग पास हुए हैं उसमें। आप मुझे 7 लोगों का नाम बताइए जिनको आप ऑफर अपॉइंटमेंट देंगे, जो सिलेक्ट हुए हैं। रिजल्ट मैंने आपके सामने दे दिया, ये रिजल्ट है। 4 अनरिजर्व लेने हैं, 1 ओबीसी, 1 शेड्यूल ट्राइब, 1 एससी। जिसने कर लिया वो मास्टर बन गया, जो नहीं करेगा वो उसे समझ में नहीं आएगा। एक भी गलती करी, कईयों की जिंदगी बिगाड़ी आपने। मैंने क्या सिखाया था आपको, सबसे पहले क्या लेना है, सबसे पहले हमें लेने हैं, अगर हमें 7 लोग चाहिए तो सबसे पहले हमें लेने पड़ेंगे 4 अनरिजर्व, उसके बाद हम लेंगे 1 ओबीसी, उसके बाद 1 एससी और 1 एसटी। सबसे पहले अनरिजर्व लेना है, तो सबसे अनरिजर्व में कितनी जगह है यहां पर इस साल, 1, 2, 3, 4, सबसे पहले किसका नाम आएगा बताइए, बोलिए, सबसे ज्यादा नंबर इसमें किसके हैं, सबसे ज्यादा नंबर जी सुरेश के हैं, इससे ज्यादा नंबर है किसी के, हैं राकेश सिंह के हैं 98, लेकिन 98 वाला तो आ नहीं सकता अनरिजर्व में, सबसे ज्यादा नंबर किसके है, जी सुरेश के। 95 से ज्यादा नंबर है किसी के यहाँ पे, नहीं है, तो सबसे पहले 1 नंबर पे कौन आ जाएगा, जी सुरेश 95, उसके बाद दूसरे नंबर पे कौन आएगा बताइए, गलत कर दिया मैंने, बिल्कुल गलत, सबसे पहले एस कुमार आएगा, आप लोग सब सो रहे हैं इसका मतलब, गलत हो गया सारा, सबसे पहले कौन आएगा यहाँ पे, एस कुमार, देखिए एस कुमार है, एस कुमार के नंबर कितने हैं, 96 है, सबसे ज्यादा नंबर तो इसके हैं, तो सबसे पहले अनरिजर्व में यहाँ पे कौन आएगा, यहाँ पे आएगा एस कुमार, नंबर है 96, याद रखिए एस कुमार ओबीसी है, तो ओबीसी ऑन मेरिट माना जाएगा, ये ओबीसी में सिलेक्ट नहीं होगा, ये अनरिजर्व में सिलेक्ट होगा। इसके बाद किसके नंबर है सबसे ज्यादा, जी सुरेश के 95, जी सुरेश 95,
उसके बाद तीन नंबर पे कौन आएगा? एम रतन 94, एम रतन 94, उसके बाद 93 का कोई है? 93 का कोई नहीं है. 92 का है, एस राजीव 92. अब एस राजीव शेड्यूल कास्ट भी है देखिए, लेकिन ये कहां माना जाएगा? ये अनरिजर्व में सिलेक्ट हुआ है. ये चार लोग सिलेक्ट हुए हैं अनरिजर्व में. हाँ या नहीं? विकास जी ठीक है नहीं है? सचिन, अब गलती लोग क्या करते हैं भाई, यहां पे ओबीसी देखा, एस कुमार ओबीसी देखा, उसको ओबीसी में ले लिया. एसआर शेड्यूल कास्ट है, शेड्यूल कास्ट में ले लिया, सारा गलत हो गया. अब ओबीसी में कौन आएगा बताइए? ओबीसी में तो ओबीसी आ सकता है जब आपने चार अनरिजर्व ले लिया. अब इसको आपको ओबीसी एससी एसटी लेना है, ओबीसी में अब कौन आएगा यहां से बताइए? ओबीसी में चंद्र बल्लभ आएगा, देखिए सी बल्लभ 19 नंबर. तो यहां पे आ जाएगा सी बल्लभ 90 नंबर. शेड्यूल कास्ट में कौन आएगा बताइए, बोलिए. शेड्यूल कास्ट में सबसे ज्यादा नंबर किसके है? लेखा रवा करेंगे, 67 नंबर. इससे ज्यादा नंबर है किसी शेड्यूल कास्ट के? नहीं है. तो यहां पे शेड्यूल कास्ट में रेखा लवा करे आ जाएगा. और शेड्यूल ट्राइब में कौन आएगा बताइए आप? शेड्यूल ट्राइब में झरकी होली आएगा, झरकी होली. इसके नंबर 55 है, 55 नंबर है. तो झरकी होली आ जाएगा यहां पे, डी झरकी होली. ये सात लोग सिलेक्ट हो जाएंगे और इनको नौकरी मिल जाएगी, बाकी किसी को नौकरी नहीं मिलेगी इस साल. एम आई क्लियर? कोई सवाल है? अब आपने सवाल पूछ लीजिए, कोई डाउट है तो पूछिए. ओबीसी 1198, कोई कह रहा है ओबीसी 1198? राकेश सिंह. हाँ, कुछ गड़बड़ कर दिया हमने, राकेश सिंह को तो लिया ही नहीं हमने. तो फिर चंद्र बल्लभ का नहीं होगा सिलेक्शन, सॉरी. यहाँ पे देखिए गलत हो गया, ये यहाँ चंद्र बल्लभ का सिलेक्शन नहीं होगा. यहाँ पे किसका सिलेक्शन होगा? राकेश सिंह का. राकेश सिंह के 98 नंबर हैं, उसने एज रिलैक्सेशन ले रखा है. एज रिलैक्सेशन ले रखा है तो वो अनरिजर्व में तो नहीं आएगा, लेकिन ओबीसी में आएगा. बहुत बढ़िया कहा है किसी ने, विकास जी ने कहा ये. अरे वाह, मजा आ गया. तो ओबीसी में कौन आएगा यहाँ पे? ओबीसी में यहाँ पे आएगा राकेश सिंह, क्योंकि उसके नंबर 98. देखिए इस तरह से लिखने से ये होता है कि गलती नहीं हो सकती कहीं. अगर आप नंबर भी लिखेंगे तो गलती नहीं हो सकती. Am I clear? तो समझ में आया आपको कि सिलेक्शन कैसे करना है. अब अगर मान लीजिए हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन क्या होता है, अब मान लीजिए सात वैकेंसी में से एक वैकेंसी पीडब्ल्यूडी के लिए भी है. टोटल वैकेंसी सात ही है आपके पास, लेकिन इन सात में से उस साल एक पीडब्ल्यूडी पे भी आई है. तब आपको ये देखना पड़ेगा इनमें से, अगर ये जो सात लोग आपने सिलेक्ट किए इसमें से ऑलरेडी कोई पीडब्ल्यूडी अगर है तो आपका पीडब्ल्यूडी का भी रिजर्वेशन पूरा हो गया और उस कैटेगरी का भी. मान लीजिए राकेश सिंह, ये जो राकेश सिंह है ये मान लीजिए पीडब्ल्यूडी भी है, तो आपको पीडब्ल्यूडी भी मिल गया और राकेश सिंह ओबीसी भी मिल गया. अगर ये नहीं है, मान लीजिए एस कुमार जो है वो पीडब्ल्यूडी है, तो वो पीडब्ल्यूडी भी आपको मिल गया और अनरिजर्व की वैकेंसी भी पूरी हो गई. एक ही आदमी ने दोनों रिजर्वेशन खा ली. अगर मान लीजिए उल्टा है, इनमें से कोई पीडब्ल्यूडी नहीं, ये जर्की ओली, ये शेड्यूल ट्राइब जो है ये मान लीजिए पीडब्ल्यूडी है,
तो ये आपको पीडब्ल्यूडी भी मिल गया और शेड्यूल ट्राइब भी मिल गया। तो हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन का मतलब है एक ही आदमी अगर वो शेड्यूल कास्ट भी है और पीडब्ल्यूडी है तो दोनों रिजर्वेशन वो खाएगा, पीडब्ल्यूडी वाला भी शेड्यूल कास्ट वाला भी। अगर वो जनरल है तो यूआर का भी खाएगा और पीडब्ल्यूडी का भी खाएगा। अगर वो ओबीसी है तो ओबीसी का भी खाएगा, पीडब्ल्यूडी का भी खाएगा। तो इसको हम कहते हैं हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन, यानी कि एससी एसटी ओबीसी का रिजर्वेशन अलग चलेगा, पीडब्ल्यूडी का अलग चलेगा। ठीक है, तो बहुत बहुत धन्यवाद। अब मैं आपको क्वेश्चन लेता हूं, वरना आप क्वेश्चन नहीं पूछेंगे। कोई आपको डाउट है तो अनम्यूट करके आप मुझसे सवाल पूछ लीजिए, जो भी हमने अभी तक डिस्कस किया है, और कुछ डिस्कस नहीं भी करा है तो वो भी पूछ सकते हैं आप। तो इट इज नाउ एन ओपन सेशन, कोई भी आप क्वेश्चन पूछना चाहते हैं मुझसे पूछ लीजिए। अनम्यूट करना पड़ेगा आप। एनीबॉडी, यू कैन इवन पुट इट इन द चैट इफ इन केस। हाँ, चैट में डालना चाहते हैं आप चैट में भी डाल सकते हैं कोई भी क्वेश्चन, वरना पूछना ज्यादा आसान रहता है। माइक है आपके पास, इतना अच्छा जूम चल रहा है, बहुत अच्छा दिख रहा है। एनी क्वेश्चन फ्रॉम एनीबॉडी? Yes. कोई क्वेश्चन नहीं है, इसका मतलब मेरी क्लास बहुत ही अच्छी थी। नहीं, वो कह रहे हैं कि होस्ट अनम्यूट करने नहीं कर पा रहे हैं वो अनम्यूट। दिस इज ऑलरेडी ऑन अनम्यूट। नहीं, जैसे सचिन जी पूछना चाहते हैं लेकिन अनम्यूट शायद नहीं कर पा रहे हैं। अब मैं करूंगा कुछ, मेरे को तो समझ में नहीं आ रहा मुझे क्या करना है। I'll just try from my end. Yeah. Hello. Good afternoon, sir. So the my question is that suppose a person X, okay, who by his merit. Boli. नहीं सुनाई दे रहा, बोलिए। सपोज अ पर्सन, हाँ सर, मैं पूछूं? हाँ बोलिए सर। गवर्नमेंट का एक जीआर आया था, न्यूज़पेपर में भी पढ़ा था कि जो कैटेगरी वाला है वो ओपन में अगर कट ऑफ के ऊपर उसको परसेंटेज मिलते हैं तो वो उसमें कंसीडर नहीं होगा, वो उसमें जो जिस कैटेगरी में उसमें वो कंसीडर होगा, ऐसा कुछ? ना, बिल्कुल बिल्कुल उल्टा है इसका। बीच बीच में न्यूज पेपर में भी आया था कि जिसको कैटेगरी में उसको कितना भी परसेंटेज मिल जाए तो उसको उसमें रहना चाहिए, वो जनरल के कट ऑफ के ऊपर भी रहेगा तो उसका उसको एडवांटेज नहीं मिलेगा। नहीं, ये तो गलत है। मतलब पेपर वालों को समझ में भी कुछ नहीं आता है। एक तो याद रखिए, जर्नलिस्ट तो कुछ भी छाप देता है, उसे जो समझ में आया छाप देता है। सरकार के नहीं, ये महाराष्ट्र गवर्नमेंट का एमपीएससी ने वो निर्णय लिया था, मगर वो बैक लिया। एमपीएससी जो गवर्नमेंट का है ना, महाराष्ट्र। पहले तो ये बात समझ लीजिए कि आपको एमपीएससी के ऑर्डर देखने नहीं है, आपको तो भारत सरकार के ऑर्डर देखने हैं। ठीक है, ये स्टेट गवर्नमेंट के बारे में पूछ रहा हूं आपको। राष्ट्रीय केमिकल फर्टिलाइजर जो है वो केंद्र सरकार की पीएसयू है। हाँ बरोबर, आपको तो बस अपना अपने सचिन जी, चाय चाहिए आपको? नहीं नहीं, वो सर बोल रहे मुझे नहीं चाहिए। चाय का इधर सुनाई दे रहा है इसके लिए बोला है। तो याद रखिए कि आप भारत सरकार के ऑर्डर देखने हैं, भारत सरकार के ऑर्डर बहुत क्लियर है। बिल्कुल ऐसे करना है कि अनरिजर्व में कोई भी आ सकता है, ये तो सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट में कहा है। मुझे पता नहीं कौन से स्टेट की बात कर रहे हैं, वैसे बहुत ही अगर ऐसा कहीं है तो वो अपने आप ही देखिए कोर्ट में चैलेंज हो जाएगा। तो कोई भी एससी एसटी अनरिजर्व का क्या मतलब होता है? अनरिजर्व का मतलब होता है किसी के लिए रिजर्व नहीं है, वो सबके लिए खुला है, सबके लिए खुला हुआ है बस। हाँ
महाराष्ट्र में ये हुआ था इसके लिए पूछा सर, बाकी कुछ हाँ वो देखिए ये एक्सरसाइज मैंने आपको कराई क्यों है, क्योंकि आधे से ज्यादा लोगों को समझ में नहीं आता। ओके ओके गॉट इट। और बताइए एनी अदर क्वेश्चन। थैंक यू सर। थैंक यू। कोई भी कंपनी एज ऑन डेट कोई नया एडवर्टाइजमेंट अगर निकाल रही है तो नए एडवर्टाइज निकालते वक्त वो नंबर ऑफ वैकेंसी परसेंटेज वाइज कैसे डिसाइड होता है? उसके लिए रोस्टर आपको मेंटेन करते हैं रोस्टर, और उस रोस्टर के हिसाब से चलते हैं आप, उसमें जो भी पॉइंट आएगा उसके हिसाब से आप भर देंगे। तो आपका जो भी रोस्टर होगा डिपार्टमेंट का, हर पोस्ट का अलग रोस्टर होता है, जैसे वर्कमैन है, ड्राइवर है, E1 लेवल है, E2 लेवल है, उसमें जो भी सीधी भर्ती होगी उसका एक रोस्टर होगा। तो आपको रोस्टर देखना पड़ेगा पॉइंट कौन सा आ रहा है, जिस भी पॉइंट का आ रहा है उस हिसाब से। मतलब 10 वैकेंसी आई तो वो आपको पॉइंट देखना पड़ेगा, 10 में से कितनी एससी पे जा रही है, कितनी एसटी पे जा रही है, कितनी ओबीसी पे जा रही है, कितनी अनरिजर्व पे जा रही है, और आप अब नए में ईडब्ल्यूएस भी आ गया है। ओके सर, जो सर एक्चुअली जो क्रीमी लेयर का है कॉन्सेप्ट जो आपने समझाया, हाँ जी हाँ जी हाँ, तो क्रीमी लेयर पे वो मैनेजर के कुछ मतलब पोस्ट रहते हैं ना मैनेजर्स के अलग अलग, तो वो कौन से मैनेजर के डिपेंड करता है कि क्रीमी लेयर में जाएंगे नहीं जाएंगे? 8 लाख से, अगर 8 लाख से उसकी आमदनी कम है, और हाँ सर 8 लाख का समझा, बट अगर वो 8 लाख प्रेजेंट इनकम पे डिपेंड करता है एट द टाइम ऑफ ज्वाइनिंग अ जॉब, लाइक सपोज पर्सन एक्स ने एट द टाइम ऑफ ज्वाइनिंग पब्लिक सेक्टर जो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर आता है तभी वो वर्कर थे और ड्यू टू प्रमोशन वो अगर ऊपर ऊपर गए हैं तो उसके चिल्ड्रन को फायदा होगा क्या? मतलब नहीं, प्रमोशन देखिए सीधी सी बात है, अगर वर्कर है तो वो 20 लाख कमाए या 40 लाख कमाए उसके बच्चे तो रिजर्वेशन लेंगे ही नहीं। नहीं सर, मेरा क्वेश्चन है कि पहले वर्कर थे बट अभी वो ड्यू टू प्रमोशन कुछ सालों के बाद वो मैनेजर बन गए सपोज, बट मैनेजर अभी बन गए पर पहले वर्कर थे एट द टाइम ऑफ जॉइनिंग दिस। ये देखना पड़ेगा 40 साल से पहले बने या 40 साल के बाद में बने। अगर 40 साल के बाद में बने हैं तब कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे भारत सरकार में यही वही वाला जो ऑर्डर मैं आपको दिखा रहा था ना, उसमें ये साफ साफ हमने लिख दिया है कि आप उस ऑर्डर को जरूर पढ़िएगा। अच्छा क्वेश्चन है, मैं अभी दिखाता हूँ आपको, घबराइए मत, मैं अभी दिखाता हूँ। ये देखिए ये जो ऑर्डर हमने निकाला ना, ये वाला ऑर्डर, क्योंकि पहले हमने ये लिखा है यहाँ पे देखिए, सन्स एंड डॉटर्स इफ फादर्स मदर्स इज क्लर्क पियोन ही गेट्स इनटू जूनियर मैनेजमेंट स्केल एट द एज ऑफ 40 और अर्लियर। अच्छा, उसी तरह से जूनियर मैनेजमेंट स्केल्स ऑफ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन PSIs 40 से पहले। सो कैन यू शेयर द स्क्रीन? मैं ऐसा करूंगा, ये मैं ऑफिस मेमोरेंडम आपको भेज दूंगा। ठीक है, मतलब 40 इयर्स के पहले अगर वो मैनेजर बन जाते हैं तो उनको उनके चिल्ड्रन को फायदा होगा कि नहीं होगा? हाँ, नहीं होगा फायदा। और अगर 40 इयर्स के बाद बनते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो फायदा हो सकता है? होगा, नहीं हो नहीं सकता, फिर तो उसको रिजर्वेशन देना ही पड़ेगा आपको। ओके, मतलब अगर 40 इयर्स के बाद मैनेजर बने हैं और एट द टाइम ऑफ जॉइनिंग वो पहले वर्कर थे तो उनके उनका सर्टिफिकेट एप्लीकेबल हो सकता है उनके चिल्ड्रन? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो क्राइटेरिया से यहां पर आपको मेरा स्क्रीन दिख रहा है क्या? नहीं सर, स्क्रीन नहीं दिख रहा है। स्क्रीन कहां चला गया? हाँ अब दिखेगा, देखिए। सर तो बेसिकली क्राइटेरिया यही है कि 40 इयर्स के बाद हुआ तो हाँ बिल्कुल बिल्कुल, बट 40 इयर्स के बाद अगर पगार 8 लाख से ज्यादा है तो चलेगा क्या? तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा, मतलब फिर अवेलेबल होगा चिल्ड्रन के लिए ओबीसी? हाँ देखिए, क्योंकि बहुत कंफ्यूजन हुआ था एडमिशन एजुकेशन के एजुकेशन पॉलिसी के लिए, एजुकेशन एडमिनिस्ट्रेशन। देखिए कंफ्यूजन तो है ही, मैं कह रहा हूँ आपको, एक मिनट रुकिए जरा। हाँ सर कोई प्रॉब्लम, अब दिख रहा है आपको? हाँ सर दिख रहा है। देखिए ये वाला जो ऑर्डर है ना, इसको अपने पास रखिएगा। वैसे मुश्किल ये आती है कि इस ऑर्डर को समझाना पड़ता वहां जाके तहसीलदार को। हाँ, और तहसीलदार को समझ में आए अंग्रेजी में तब तो मुश्किल है,
तो इसमें क्या है कि जहां पे हमने ये कहा है ना आपको पहले भी ये था, ये आज की नई बात नहीं है कोई। ये जो ये ऑर्डर है ओरिजिनल देखिए, ये ऑर्डर हमने निकाला था 1993 में। यस यस, उसमें भी ये बात थी, लेकिन अब मैंने आपसे कहा ना ये इतनी इंग्लिश इसमें है कि आदमी की जान निकल जाए इसको पढ़ने में। या या, एक मिनट देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। अब जब हमने जो ये कैबिनेट से हमने ये जो अप्रूव कराया है, इसमें ये हमने कह दिया है कि मैनेजर भी अगर है या 6 लाख से कम है इनकम, 6 को 8 पढ़ना है अभी, 8 लाख से कम है तो भी वो क्रिमी लेयर में नहीं आएगा, विल नॉट बी कंसीडर्ड अंडर क्रिमी लेयर। ठीक है, अब सवाल जो आपने कहा कि 40 वर्कर था, 40 अब वो मैनेजर बन गया, उसके लिए हमने ये कहा है कि दीज विल बी एप्लीकेबल विद एन एक्सेप्शन प्रोवाइडेड वाइड ओएम नंबर 8993। वो क्या है, वो कहता है कि फादर मदर इज ए क्लर्क एंड पियोन एंड ही गेट्स इनटू जूनियर मैनेजमेंट स्केल ऑफ पीएचडी एफआई एटसेट्रा एट द एज ऑफ 40 और अर्लियर। अच्छा, 40 और अर्लियर में नहीं होगा, नहीं होगा। यानी कि अगर इसका देखिए कॉमन सेंस, देखिए कॉमन सेंस से बड़ी कोई चीज नहीं होती। अगर मैं बुढ़ापे में मैनेजर बन रहा हूँ, 40 साल की उम्र में मैं मैनेजर बन रहा हूँ, उससे पहले तो मैं गरीब ही था ना, तो मेरे बच्चे ने जो पढ़ाई स्कूल में करी होगी एक्स्ट्रा का, तो मैंने उनको अच्छी फैसिलिटी नहीं दी होगी। अब 40 में आपने मुझे मैनेजर बना दिया, तो अब मेरे बच्चे कोई 5 साल के तो होंगे नहीं, तो वो तो 15 साल के होंगे, 20 साल के होंगे, तो अब तो वो पढ़ाई अभी खत्म कर चुके हैं, जो मुसीबत उनको जिंदगी में ढालनी थी वो ढाल चुके हैं। लेकिन अब सवाल ये है कि इतनी बातें तहसीलदार को समझ में आएगी? हाँ सर, थैंक यू सर, थैंक यू। ओके ओके, देयर इज अ क्वेश्चन इन द चैट बॉक्स, इज देयर एनी स्पेशल फैसिलिटीज गिवन बाय सेंट्रल गवर्नमेंट टू पीडब्ल्यूडी एम्प्लॉइज इन पीएसयू? स्पेशल व्हाट स्पेशल? स्पेशल फैसिलिटीज। वेल, फैसिलिटीज आर ऑल दिस, इफ यू सी दिस ऑर्डर व्हिच आई हैव शोन यू, ऑल दिस पीडब्ल्यूडी का जो ये ऑर्डर मैंने आपको दिखाया था, इसमें सारी बातें हैं। This order. In this order, you will find all facilities has to be provided. Mind a blind aadmi hai, so he wants a dictaphone. You have to provide him dictaphone. And इसमें आपको order नहीं चाहिए, तो जो parliament का act बना था, वो ये कहता है कि every organisation will provide all facilities to the persons with disabilities. तो आप कौन सा फैसिलिटी कह रहे हैं? जैसे टॉयलेट फैसिलिटी है, तो ऑल टॉयलेट्स विल हैव टू बी पीडब्ल्यूडी फ्रेंडली। देयर आपने देखा होगा, नाउ द एक्ट आल्सो सेज एवरी बिल्डिंग मस्ट हैव अ रैंप, एवरी लिफ्ट मस्ट हैव बटन्स व्हिच कैन बी फेल्ट बाय अ सेंसोरली भी डिसेबल्ड पर्सन, एवरी पब्लिक यूटिलिटी मस्ट हैव समथिंग व्हिच आर डिसेबल्ड फ्रेंडली। तो हमारे एक्ट में ही लिखा हुआ है ये। और स्पेशल क्या चाह रहे हैं आप? मतलब बाकी गवर्नमेंट ने ये भी कहा है, जैसे ट्रांसपोर्ट अलायंस डबल मिलेगा, आई गेट ट्रांसपोर्ट अलायंस, पीडब्ल्यूडी पर्सन विल गेट डबल ट्रांसपोर्ट अलायंस देन मी। इसके अलावा जैसे छुट्टियां हैं, तो कोई स्पेशल छुट्टी उनके लिए नहीं है, 8 कैजुअल लीव हमें मिलेगी, 8 कैजुअल लीव उन्हें मिलेगी, 30 डेज अन लीव मुझे है, 30 डेज अन लीव उन्हें है। तो इसके अलावा जो भी एक्ट में लिखा हो वो देना पड़ेगा। इस ओएम को जरूर साथ में रखिएगा, ये जो भारत सरकार का 15 जनवरी 2018, इज दैट ओके? एम आई क्या मैं आपका सवाल का जवाब दे रहा हूँ? द पर्सन हु आस्क्ड द क्वेश्चन, कैन यू जस्ट अनम्यूट एंड कंफर्म इफ इट्स ओके? आप कोई पूछ रहे हैं तो पूछिए, आपको ठीक लग रहा है जवाब? नहीं, तो फैसिलिटी तो सारी देनी है, बड़ा सिंपल है, जो भी फैसिलिटी है उसको काम करने के लिए वो देनी पड़ेगी अब उसको। और कुछ तो रूल्स है, जैसे मैंने कहा ट्रांसपोर्ट अलायंस डबल है, पीडब्ल्यूडी के लिए ट्रांसपोर्ट अलायंस डबल है, उसके अलावा इनकम टैक्स में बहुत सारी छूटे हैं, ये तो अलग अलग इशू है। मैं तो यहाँ पे सिर्फ नौकरियों में आरक्षण वाला डिस्कस कर रहा था। ये करना सर, यस
Sir, is there any control of central government for reservation policy? Have control on state government reservation policy? No, sir. State government, center has got no control on reservation policy of the state government. Okay. आप किसको देना चाहते हैं, कितना देना चाहते हैं, वो स्टेट गवर्नमेंट जाने. हम तो सेंट्रल गवर्नमेंट की बात कर रहे हैं. यस सर. लेकिन जैसे मैंने आपसे कहा, शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब कौन होगा वो सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करेगी, स्टेट गवर्नमेंट नहीं डिसाइड कर सकती. कल को महाराष्ट्र, अगर महाराष्ट्र कहता है कि सर हम इस जाति को शेड्यूल ट्राइब घोषित कर देते हैं, ये नहीं हो सकता. ऐसा वो कर भी चुके हैं पीछे, जैसे मैंने कहा हलवा कोष्ठी में पता नहीं क्या कर दिया नागपुर वाला. आज की तारीख में किसी भी हलवा कोष्ठी को शेड्यूल ट्राइब नहीं मान रहे हम. सर. हाँ जी. सर सॉरी, आई एम टेकिंग यू बैक टू दैट पॉइंट कि सपोज पर्सन एक्स बिफोर 40 इयर्स, ओके, बिफोर 40 इयर्स मैनेजर तो नहीं है, लेकिन उनका जो इनकम है वो 8 लाख के ऊपर है, बट ही बिकम्स मैनेजर एट द एज ऑफ 43 इयर्स फॉर एग्जाम्पल, एंड नाउ हिज सैलरी इज अबव 10 लाख. सपोज देखिए 40 के बाद तो मैनेजर बनेगा तो कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा ना उसे. फर्क ही नहीं पड़ रहा है, मतलब नॉन क्रीमी लेयर में गिना जाएगा. जैसे भारत सरकार में कोई सेक्शन ऑफिसर है मान लीजिए आज. हाँ सर. ठीक है ना. अब वो सेक्शन ऑफिसर जो है, देखिए मैं आपको बता देता हूँ, आपको एक बार समझ में आ जाएगा. हाँ. आप घबराइए मत, मैं बता देता हूँ आपके लिए. मैं कलर भी अच्छा सा लेता हूँ, लाल रंग का लेता हूँ. थैंक यू सर. देखिए मान लीजिए आज भारत सरकार में कोई सेक्शन ऑफिसर है, यहाँ लिखता हूँ. हाँ. सेक्शन ऑफिसर ग्रुप बी पोस्ट है. हाँ सर. सेक्शन ऑफिसर की मंथली इनकम मैं बता रहा हूँ, भारत सरकार में जो सेक्शन ऑफिसर होता है उसकी मंथली इनकम 80,000 रुपए होती है. यस सर. तो 12 महीने में 8 लाख से ऊपर होगी या नहीं होगी पहले बताइए. हाँ सर, ऑब्वियसली होगी. तो उसके बच्चों को ओबीसी का रिजर्वेशन मिलेगा या नहीं मिलेगा पहले बताइए. अब मैंने जो बोला आपको. अब मिलेगा सर. मिलेगा. उसकी उम्र है मान लीजिए 39 इयर्स. हाँ सर. अब उसका प्रमोशन हो गया अंडर सेक्रेटरी में. यस सर. अंडर सेक्रेटरी में जैसे ही उसका प्रमोशन हुआ, 39 इयर्स का है मान लीजिए वो, तो अब उसको रिजर्वेशन उसके बच्चों को नहीं मिलेगा. नहीं मिलेगा 39 इयर्स इसीलिए, क्योंकि 40 साल से पहले वो ग्रुप ए अफसर बन गया है. हाँ सर. अंडर सेक्रेटरी भारत सरकार में ग्रुप ए होता. हाँ सर. लेकिन वो कहता है सर मैं प्रमोशन नहीं ले रहा हूं. हाँ. 40 हो, अब वो 40 साल का हो गया है. यस सर. 40 साल 3 महीने का हो गया है. अगले साल उसका प्रमोशन आता है, वो ले लेता है. यस सर. अब उसकी आमदनी कितनी हो जाएगी अंडर सेक्रेटरी में? अगर अभी यहाँ 80,000 होगी तो यहाँ तो 1 लाख हो जाएगी. 1 लाख हो जाएगी. तो साल में कितने बन गए उसके? 10 लाख के ऊपर सर. 12 लाख बोलिए ना, 1 लाख को 12 से गुना करना ना. 12 लाख हो गए. अब 12 लाख वाले के बच्चे को क्रीमी लेयर माना जाएगा नहीं माना जाएगा बताइए. माना जाएगा ना. नहीं माना जाएगा क्रीमी लेयर. अच्छा. हाँ, क्रीमी लेयर नहीं माना जाएगा बराबर. क्यों? क्योंकि वो 40 साल के बाद बना है. बाद हुआ है. ठीक है. ओके सर. अब मुझसे उलझल सवाल मत पूछिएगा सर. 39 इयर्स 364 दिन में बनता है तो क्या होगा? मैं आके मार दूंगा फिर. थैंक यू सर. ठीक है. यस सर. यस सर. ओके. थैंक यू. थैंक यू. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज ईओ स्टार्ट एज इनटेक जूनियर ऑफिसर इन पीएसयूज. इन दैट केस इज इट ट्रीटेड एज एग्जीक्यूटिव पोस्ट एज दो इट इज नॉट मैनेजर? प्लीज इलैबोरेट. इन पीएसयू मैनेजर स्टार्ट्स एट E4 बिलो दैट ऑफिसर बट नॉट वर्कमैन. हां देखिए आपको बेसिकली ये देखना है जो मैंने आपको ये दिखाया ना, ये पढ़ना है आपको. देखिए ऑल एग्जीक्यूटिव लेवल पोस्ट दैट इज बोर्ड लेवल एग्जीक्यूटिव्स आर एंड बिलो बोर्ड लेवल एग्जीक्यूटिव्स व्हिच आर मैनेजरियल लेवल. तो बेसिकली आपको ये देखना है मैनेजरियल लेवल पोस्ट है या नहीं. अगर मैनेजरियल लेवल पोस्ट है और 6 लाख से ज्यादा है इनकम, सॉरी 8 लाख से ज्यादा है, फिर तो वो क्रिमिनल लेयर में आ गया. बस इससे चलना है आपको. और एक चीज और जान लीजिए, एक बात और कही थी मुझे शरद जी ने
वो मैं आपको दिखा देता हूँ। उस वो कंफ्यूजन करता है, इसीलिए एक एक मुझको थोड़ा सा टाइम दीजिए, मैं अभी दिखा देता हूँ। एक मिनट जाइएगा मत। हाँ, एक ऑर्डर हम भारत सरकार ने और निकाला था 31 जनवरी 2014 को। आपको दिख रहा है मेरा स्क्रीन, दिख रहा है ना आपको? हाँ दिख रहा है। इस ऑर्डर में हमने ये कहा था कि रिजर्वेशन भारत सरकार में जो लगता है, इसको देख लीजिए आप, ये कंफ्यूजन करता है इसलिए मैं इसको दिखा रहा हूं। रिजर्वेशन भारत सरकार में लगता है, ग्रुप सी से ग्रुप बी में लगता है, ग्रुप बी से ग्रुप बी पोस्ट में लगता है, बी से ए में लगता है, ए से ऊपर जब जाते हैं नहीं लगता, यानी कि अंडर सेक्रेटरी लेवल तक तो रिजर्वेशन लगता है सेक्शन ऑफिसर से अंडर सेक्रेटरी, लेकिन अंडर सेक्रेटरी से ऊपर जब भारत सरकार में कोई डिप्टी सेक्रेटरी बनता है रिजर्वेशन नहीं लगता है। उसी तरह से डिप्टी सेक्रेटरी से ग्रुप ए पोस्ट है डायरेक्टर, उसमें भी रिजर्वेशन नहीं लगता। भारत सरकार ने ये इंस्ट्रक्शन निकाला था और ये बहुत कंफ्यूज करता है इसलिए मैं दिखा रहा हूं। भारत सरकार ने कहा है कि इस एरिया में रिजर्वेशन तो नहीं लगेगा लेकिन कंसेशन लगता है। कंसेशन क्या है कि जब भी कोई एससी एसटी का प्रमोशन हो रहा है ऊपर, जहां रिजर्वेशन नहीं लगता है वहां कंसेशन होगा, उसकी कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट्स में रिलैक्सेशन देना पड़ेगा। मान लीजिए जनरल के लिए आपने कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट्स में रखा है कि 10 में से 8 आएंगे तभी उसको प्रमोट करेंगे, लेकिन शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब, केवल शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब, ओबीसी नहीं, केवल शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब के लिए डिप्टी सेक्रेटरी से कोई डायरेक्टर बन रहा है भारत सरकार में और उसके बेंचमार्क में 8 नहीं है तब भी उसका प्रमोशन होगा। ये कहां तक होगा इसको हमने सीपीएस सेंट्रल पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स में हमने कहा है E5 लेवल तक होगा। इस लाइन को एक बार आप पढ़ लीजिए, इस पैराग्राफ को पढ़ लीजिए, खुद पढ़ना जरूरी है वरना फिर समझ में नहीं आएगा। सिंस नो इक्वलेंस can be established between CDS scales and IDS scales, more so because many scales have been merged into 4 pay bands under CDA pattern. The earlier grade identified in 2004 for CPSC employees, that is E5, may continue to be the reference post for the purpose of implementation of concession to SC/ST employee in post filled by promotion by selection. तो याद रखिए ऊपर आपके रिजर्वेशन तो नहीं है लेकिन वहां E5 लेवल तक कंसेशन है, यानी कि कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट्स या जो भी आपने स्टैंडर्ड्स रखे हैं SC/ST के पास, जनरल के पास होने के लिए, वो SC/ST में आपको रिलैक्सेशन देना पड़ेगा E5 तक। अब E5 तो आपको समझ में सबको आता होगा E5 क्या है, उसके ऊपर है क्या E6 E7 E8 है, तो E5 तक आपको रिलैक्सेशन भी कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट्स में शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब को देना पड़ेगा। ये मुझको शरद जी कह रहे थे कि आप लोगों को बताएं क्योंकि वो खुद बहुत नॉलेजेबल हैं और मैं बहुत अच्छा है कि उनको भी इतना पता है, तो ये मैं आपको दिखाना चाहता था। ये OM भारत सरकार के साइट पे ही है 31 जनवरी 2014, वरना डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेस ने निकाला ये, इसको देख लीजिए, ये आपका जो डिपार्टमेंट है नोडल डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेस, उसने निकाला, उनकी साइट पे नहीं आए तो मैं शरद जी को भेज दूंगा। 31 जनवरी 2014, ठीक है, एम आई क्लियर? एनी क्वेश्चन प्लीज टेल मी। यस, द नेक्स्ट क्वेश्चन इज रिजर्वेशंस नॉट डिनाइड टू एवरी सिटीजन UA 16(2), बट इट कैन बी चेंजेस बाय इकोनॉमिक कंडीशंस और गवर्नमेंट पॉलिसीज।
नहीं समझ में नहीं आया, बहुत ये तो बहुत ही मुश्किल क्वेश्चन पूछ लिया. क्या पूछा इन्होंने? रिजर्वेशन नॉट डिनाइड टू एवरी सिटीजन अंडर सेक्शन 62 बट इट कैन बी चेंजेस बाय इकोनॉमिक कंडीशंस ऑफ गवर्नमेंट. मेरे को समझ में नहीं आया क्वेश्चन क्या है, थोड़ा सा बताएं अनिल जी. अनिल जी अनिल जी से पूछिए जरा, थोड़ा सा बताएं. अनिल जी कैन यू अनम्यूट योर माइक एंड प्लीज आस्क योर क्वेश्चन. मेरे ख्याल से उनसे माइक अनम्यूट हो रहा है क्या, चेक कर लीजिए एक बार. यस आई हैव डन दैट फॉर एवरीवन. तो अनिल जी बताएं, समझ में नहीं आया मुझे क्वेश्चन. आई थिंक ही इज नॉट ऑनलाइन राइट नाउ. He is not online. He is disconnected. चलो दूसरा ले लेते हैं. When retired employees are reappointed as consultant, is there any reservation? देखिए reappointment में कोई reservation का तो instructions government of India का है नहीं. लेकिन government of India के ये instructions जरूर हैं कि 45 days से ज़्यादा किसी को भी recruit करेंगे तो आपको reservation लगाना पड़ेगा. तो उस तरह से आपको ये देखना पड़ेगा. और वैसे अलग से रीअपॉइंटमेंट में कंसल्टेंट के रिजर्वेशन का कोई इंस्ट्रक्शन नहीं है. ठीक है, और बताइए. मुझे तो और कोई क्वेश्चन नहीं दिख रहा है. आर देयर एनी क्वेश्चंस फ्रॉम द पार्टिसिपेंट्स? अगर किसी को कुछ क्वेश्चंस है तो दे कैन डायरेक्टली अनम्यूट देयर माय ऑडियोस एंड डायरेक्टली आस्क मुखर्जी सर द क्वेश्चंस. सर मैं रमी लरेंज. हाँ बोलिए. एक क्वेश्चन पूछना था कि जैसा आपने कहा कि एसटीएससी का जो लिस्ट है इसमें जो अमेंडमेंट है केवल सेंट्रल गवर्नमेंट कर सकती है, कोई स्टेट गवर्नमेंट नहीं कर सकती है. हाँ बिल्कुल. तो अभी जैसे एक गुर्जर एजिटेशन होता है या फिर दूसरे स्टेट में दूसरे कम्युनिटीज के द्वारा होता है कि एसटीएससी में उनको इंक्लूड किया जाए, तो ये क्या प्रक्रिया होता है सेंट्रल द्वारा इसको अमेंड करने का? नहीं, प्रक्रिया ये है कि सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट को कंसल्ट करती है और उसके बाद अगर सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है कि ये जाति शेड्यूल ट्राइब में आनी चाहिए तो वो क्या करते हैं, रजिस्ट्रार जनरल जो है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर जो सेंसस वगैरह कराते हैं उनसे डेटा इकट्ठा करते हैं, फिर मिनिस्ट्री जो हमारी नेशनल कमीशन फॉर शेड्यूल ट्राइब है उससे कंसल्ट करते हैं, अगर वो भी रिकमेंड करते हैं कि इनको आना चाहिए, उसके बाद भारत सरकार ये डिसाइड करती है कि भाई इनके लिए एक पार्लियामेंट में बिल लाते हैं, और बिल लाया जाता है जो लोकसभा राज्यसभा दोनों में पास होता है, उसके बाद ही वो जाति शेड्यूल ट्राइब की लिस्ट में आती है. इसलिए तो गुर्जर अभी तक आए नहीं है. कहाँ है, पिछले 10 साल से चल रहा है एजिटेशन. गुर्जर क्या चाह रहे हैं? गुर्जर तो ये चाह रहे हैं कि हम शेड्यूल ट्राइब की लिस्ट में आ जाएं. और देखा जाए तो सही है क्योंकि गुर्जर जो हिमाचल के हैं या गुर्जर जो कश्मीर के हैं वो शेड्यूल ट्राइब है, लेकिन जो नीचे के प्लेन्स के गुर्जर हैं उनको भारत सरकार ने अभी तक शेड्यूल ट्राइब की लिस्ट में नहीं डाला. हाँ जी बोलिए विकास जी बोलिए. सर रिक्रूटमेंट के बाद अगर कोई कास्ट या इससे डिशेड्यूल हो जाती है तो क्या उनका एम्प्लॉयमेंट रहता है उसके बाद? नहीं रहे. देखिए कोई भी जाति डिशेड्यूल तो नहीं हुई है, वो किसी स्टेट से डिशेड्यूल होकर किसी और स्टेट में आ गई है माइग्रेशन. या जैसे नर्मदा आंदोलन हुआ था तो कई शेड्यूल ट्राइब्स गुजरात से पूरे के पूरे वो उनका गाँव डूब गया तो महाराष्ट्र में आ गए, तो वहां से अगर डिशेड्यूल होती है तो महाराष्ट्र में आ जाती है. जी अगर कोई अदर स्टेट का मतलब जैसे पब्लिक सेक्टर में ऑल इंडिया रिक्रूटमेंट होती है. हाँ जी. तो अगर कोई वो स्टेट से कोई डिशेड्यूल होती है तो क्या वो मतलब इसमें ऑल इंडिया इसमें नहीं, पहले तो पहले बताइए कौन डिशेड्यूल हुआ है, बताइए मुझे जाति का नाम बताएं. नहीं अभी तक हुआ नहीं कोई, अगर हो जाता है तो. दूसरी चीज ऐसा कि स्टेट गवर्नमेंट जी इस देश में किसकी हिम्मत है किसी जाति को एक बार शेड्यूल करके डिशेड्यूल कर दे. तो उल्टा हो रहा है, जो शेड्यूल नहीं है वो शेड्यूल में घुस रहे हैं. तो क्या ये स्टेट गवर्नमेंट ऐसा कर सकता है, कोई शेड्यूल में नहीं है उसको शेड्यूल में लाया, ऐसा तो नहीं हो सकता? नहीं कर सकता. वही तो मैंने आपसे कहा, जैसे आपने महाराष्ट्र में किया है हलवा कोस्टीज को आपने शेड्यूल ट्राइब घोषित कर दिया है, जबकि वो काम सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट कर सकती है. और उसके वजह से कितने कोर्ट केसेस हुए हैं, अगर आप थोड़ा भी रिजर्वेशन जानते हैं तो आपको पता होगा महाराष्ट्र में लाखों की तादाद में कोर्ट केस हुए सिर्फ हलवा कोस्टी पे. हलवा कोस्टी शेड्यूल ट्राइब थे ही नहीं, है ही नहीं. अब उनको सबको आप लोगों ने शेड्यूल ट्राइब का सर्टिफिकेट दे दिया,
सेम मेयम कोहली का भी ऐसा ही है ना। हाँ बिल्कुल, मैंने सुबह ही कहा था ये, तो वो तो स्टेट गवर्नमेंट कर ही नहीं सकती है, लेकिन अब कर रही है। अब करने के बाद क्या हो रहा है कि फिर 5-7 साल 10 साल बाद जो फायदे ले चुके हैं ले गए, वो जो एमबीबीएस के कॉलेज में एडमिशन ले गए उन्होंने एमबीबीएस पूरी भी कर ली है, नौकरी भी पा ली है। अब मधुकर पिचड़ सर का केसेस वो तो उससे थोड़ा सा मतलब कंफ्यूजन है सर, वो समझ में नहीं आता उसमें। नहीं नहीं, आज की तारीख में कोई कंफ्यूजन नहीं है, सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि वो खलवा कुश्ती शूल ट्राइब नहीं है, उन्हें शूल ट्राइब का बेनिफिट नहीं मिल सकता। उन्होंने ये जरूर कह दिया कई केसेस में कि जो ले चुके हैं अब उनसे छीनने का कोई मतलब तो बनता नहीं। मान लो कोई एमबीबीएस कर चुका है तब उसे क्या कर लोगे आप, वो तो एमबीबीएस हो गया है, तो उनको नहीं डिस्टर्ब करना। कईयों को पेट्रोल पंप बांट दिया आपने शेड्यूल ट्राइब के नाम पे, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये ले चुके हैं उनको डिस्टर्ब नहीं करना, लेकिन आगे फ्यूचर में ये शेड्यूल ट्राइब का सर्टिफिकेट दिखा के और नहीं फायदा मिलेगा, तो ये कहा है। ओके सर, तो स्टेट गवर्नमेंट के पास कोई पावर नहीं है, मैं दोबारा दोहरा रहा हूँ, स्टेट गवर्नमेंट के पास कोई पावर नहीं। ठीक है सर, एक सवाल था, बोलिए बोलिए। जैसे आप प्रेजेंट कर रहे थे उसमें मैं आपने कहा था कि एसटीएससी में अब क्रीमी लेयर के लिए सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट है। हाँ। लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से कोई डायरेक्टिव्स नहीं है, तो चूंकि ये सुप्रीम कोर्ट की तरफ से है तो क्या ये बाइंडिंग है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए कि वो अब इसको इम्प्लीमेंट करे? हाँ। क्या टाइम ड्यूरेशन रहेगा? ड्यूरेशन तो कुछ नहीं है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया करेगी, कोई कंटेंट लगाएगा तब सुप्रीम कोर्ट फिर एक देगी। अभी मतलब मोटी सी बात है, कोई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ऑर्डर निकाला नहीं, लेकिन उसको कुछ टाइम बाउंडिंग नहीं है कि वो कब तक इम्प्लीमेंट करे, ऐसा तो कुछ कहीं लिखा नहीं ना। सुप्रीम कोर्ट अपना जजमेंट दे देती है, सिर्फ आप क्रीमी लेयर में वो कह रहे हैं, वो तो हजारों जजमेंट देती है, भारत सरकार करती क्या है, वो नहीं करती है। अरे समझ रहे, लेकिन लोग क्या करते हैं फिर कोर्ट में जाके कंटेंप्ट लगा देते हैं कि आपने ऑर्डर पास किया था सरकार ने इम्प्लीमेंट नहीं करा, ऐसा हो सकता है। ठीक है, वी ऑल आर कंटेंट विद सर सेशंस एंड द इनपुट सर हैज प्रोवाइडेड। सर आपने बहुत ही सरलता से हमारे आरसीएफ के पार्टिसिपेंट्स को बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दी है। लास्ट 3 आवर्स हैज बीन अ वेरी इंपॉर्टेंट फैसिलिटेशन, और आपका एनर्जी लेवल, आपका एंथुजियाज्म और आपका नॉलेज हैज बीन रियली रियली वेरी वेरी ग्रेट। सो थैंक यू ऑन बिहाफ ऑफ आरसीएफ एंड सीएमडीसी फॉर प्रोवाइडिंग ऑल द पार्टिसिपेंट्स विद सच अ वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन, एंड वी लुक फॉरवर्ड फॉर सच काइंड ऑफ एसोसिएशन विद यू मुखर्जी सर। मुझे भी बहुत मजा आया, मुझे बहुत मजा आया चलाने में 3 घंटे, मुझे टाइम ही नहीं पता लगा 3 घंटे का। या एंड वी हैव अ लॉट ऑफ यंगर जनरेशंस अ पार्ट ऑफ दिस सेशन, तो डेटिंग देम एंड मोटिवेटिंग देम टू टेक, कभी कभी फेस टू फेस करेंगे ट्रेनिंग, उसमें बड़ा मजा आता है फेस टू फेस में। यस सर, वी विल डू आफ्टर थिंग्स सेटल, वी विल श्योरली हैव वन फेस टू फेस ट्रेनिंग। सो वंस अगेन थैंक यू वेरी मच सर। थैंक यू वेरी मच आरसीएफ, थैंक यू शरद इफ यू आर देयर, थैंक यू वेरी मच, बाय बाय। बाय सर, थैंक यू टू ऑल द पार्टिसिपेंट्स फॉर बीइंग अ पार्ट ऑफ, थैंक यू सर, थैंक यू एंड अपग्रेडिंग आवर नॉलेज, थैंक यू थैंक यू थैंक यू एवरीवन।